إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام بزرگوں, آج کے اس اجتماع میں, اس دینی مجلس میں دعوت کے تعلق سے دائیوں کے لیے بعض ہدایات اور وصیتیں, اس عنوان کے تحت کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. اللہ رب العالمین مجھ کو اور ہم سب کو ان اصولوں کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ رب العالمین نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا اور اس بات کا حکم دیا کہ آپ لوگوں کو اللہ کی طرف بلائیں. وَدُوْ إِلَىٰ رَبِّكَ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ, اے نبی آپ لوگوں کو اللہ کی طرف بلائیں اور ہرگز مشرکین میں سے نہ ہوں. دو باتوں کی تلقین کی گئی, ایک یہ کہ آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ لوگوں کو اللہ کی طرف بلائیں, اور دوسری بات یہ بتائی گئی کہ آپ ہرگز بھی مشرکین میں سے نہ بنیے, ان میں سے نہ ہو جائیں. اس آیت سے دونوں چیزوں کا اہتمام کرنے کی تلقین اللہ کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے, اور آپ کی تبعیت میں, آپ کی ماتحتی میں, آپ کے تابع ہونے کے اعتبار سے دائیوں کے لیے بھی خاص طور سے یہ وصیت ہے. پہلی وصیت یہ کہ ایک اللہ کی طرف دعوت دی جائے, اللہ رب العالمین کی عبادت کی طرف, اس کے حکموں کی فرما برداری کی طرف, اس کی توحید کی طرف, اس کی اطاعت کی طرف دعوت دی جائے, اور دوسرے یہ کہ اپنی ذات کے سلسلے میں اس بات کا اہتمام کیا جائے کہ کسی بھی قسم کے شرک میں دائی مبتلا نہ ہو, نہ شرک اکبر میں, نہ شرک اصغر میں, نہ وہ اللہ کی بجائے کسی اور کی بندگی کرنے والا ہو, عبادت کرنے والا ہو, نہ وہ اللہ کی طرف دعوت دینے میں ریا اور دکھاوے کا مریض ہو. توحید کی دعوت بعض اوقات اللہ کی طرف بلانے کے باوجود ریا کے ساتھ جب ہوتی ہے تو خود آدمی شرک میں مبتلا ہے اور دوسروں کو اللہ کی طرف دعوت دے رہا ہے. کہ ایک آدمی توحید کی دعوت دے رہا ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کرو, اللہ کی فرما برداری کرو, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, ایک انسان توحید کی دوسروں کو دعوت دے رہا ہے, لیکن اس میں اگر اخلاص نہ ہو تو دوسروں کو توحید کی دعوت دیتے ہوئے وہ خود ریا یعنی شرک میں مبتلا ہو جاتا ہے. کتنی بدقسمتی کی چیز ہے انسان کے لیے کہ دوسروں کے لیے وہ توحید کا داعی ہو لیکن اس کی دعوت میں اخلاص نہیں ہونے کی وجہ سے خود توحید کے کمال سے محروم ہو جائے. لہذا داعی کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ اپنی زندگی میں دعوت دین کا خاص اہتمام کرنے والا بنے, وہ اللہ کی طرف دوسروں کو بلانے والا بنے. اور اس سلسلے میں کچھ چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے.
इसलिए कि ये एक ऐसा दौर है कि जिसमें कहीं ना कहीं से हमको कुछ ना कुछ दावत पहुंचेगी और बातिल के पास मादी वसायल बढ़ जाने की वजह से आज कुव्वत बहुत बढ़ गई है। इंटरनेट, टेलीविज़न और हर किस्म का मीडिया आज इतना पावरफुल हो गया है कि कुफ्र, शिर्क और इसी तरह से जितने भी कबीरा गुनाह हैं, जिना, धोखा, झूठ, माल, दुनिया, इस तरह की जितनी चीज़ें हैं, इन चीज़ों की दावत आज आम हो चुकी है। इन तमाम दावतों के दरमियान एक अल्लाह की दावत देना इंसान के लिए बहुत बड़ी सआदत की चीज़ है। कोई माल की दावत दे रहा है सूद की, फलाना बैंक है, आप लोन लो, आपको, आपके बच्चे का आपके बाद क्या होगा, अच्छा बिजनेस करो, आपकी फैमिली मालदार हो जाएगी, इंश्योरेंस करो, आपकी बच्ची का निकाह, आपके बेटे की पढ़ाई। आज बातिल आप देखिए मुज़य्यन होके सामने आ रहा है, अच्छी से अच्छी गाड़ी, अच्छे से अच्छा घर, अच्छे से अच्छे कपड़े, अधूरे अधूरे कपड़े, अपनी तरफ इंसान को दुनिया की जीनत खींच रही है। और ये सारे वसायल इन चीज़ों को मिल गए हैं, हमारे घर तक वो चीज़ें आ रही हैं, उसकी एडवर्टाइजमेंट हमारे घरों तक आ रही है, दुनिया अपनी तरफ आदमी को खींच रही है, आखिरत से आदमी गाफिल हो रहा है। मखलूकात, माल, दौलत, दुनिया की ज़ैब व ज़ीनत आदमी को अपनी तरफ खींच रही है, अल्लाह को भूल रहा है आदमी, है चीज़ों में इतना खो गया है कि रब्बुल आलमीन से गाफिल है। या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, अल्लाह ताला फरमाता, ए इंसान, तुझको तेरे रब करीम से, सखी रब से किस चीज़ ने धोखे में डाल दिया है। आज हाल आदमी का यही हो गया है कि वो अल्लाह से धोखे में है, अल्लाह से गफलत में पड़ा हुआ है, कोई बुतों में मशगूल है, कोई दुनिया में मशगूल है, कोई बुज़ुर्गों की कब्रों में मशगूल है, कोई अपने मसाइल में मशगूल है, कोई किसी और चीज़ में मशगूल है। अल्लाह रब्बुल आलमीन को भुला के इंसान दुनिया और दुनिया की नेमतों में, यहाँ की जीनत में मशगूल हो गया है। अल्लाह ने इसके लिए पैदा इंसान को नहीं किया है, अल्लाह ने इंसान को अपने लिए पैदा किया है। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मैंने जिन्नात को और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। इंसान अपने वजूद के एतबार से अल्लाह का मोहताज है और वो अल्लाह का बंदा है, उसका कमाल बंदगी में है, आज़ादी में नहीं। लेकिन इंसान को शैतान ही बताता है तेरी आज़ादी में तेरी भलाई है, हालांकि इंसान की पाबंदी में उसका सुकून है। जब वो पाबंद हो जाता है तो साइकोलॉजिकली सिक्योर हो जाता है। इंसान की फितरत में आज़ादी नहीं है, पाबंदी है, उसको आज़ाद छोड़ दिया जाए तो हैरान हो जाता है, घबरा जाता है, लेकिन उसको पाबंद रखा जाए डिसिप्लिन के अंदर, उसूलों के अंदर, उसको सुकून महसूस होता है, हिफाजत महसूस होती है। क्यों भाई, दीवारों के अंदर आदमी को अच्छा लगता है कि एकदम खुले मैदान में रहने को? घर हर आदमी बनाता है ना, क्यों बनाता? उसको अच्छा लगता है, उसमें एक मेरी स्पेस है, ये हदें, उसको पाबंदी उसकी तबीयत में है, लेकिन अक्ल उसकी उल्टी चलती है। शैतान उसको बताता है कोई कायदा नहीं होना चाहिए, हालांकि अगर कायनात से कायदा निकाल दिया जाए कितना फ़ायदा होगा। सूरज कायदा छोड़ दे, चाँद कायदा छोड़ दे, हवाएं कायदा छोड़ दें, समंदर अपनी पाबंदियां तोड़ दें, आग अपना कानून छोड़ दे, हवाएं आज़ाद हो जाएं, अगर कोई कायदे का पाबंद ना हो तो आप बताइए कायनात का क्या होगा। और ट्रैफिक क्यों है, ट्रैफिक पुलिस सब आज़ाद मुल्क में, भाई किसी को कोई पाबंदी है नहीं, गाड़ी मेरे पैसे की, पेट्रोल उसमें मेरा,
और रास्ता किसी का पर्सनल है ही नहीं, सबका। फिर पाबंदी क्यों? लाइट देखो, हरी नीली पीली जो भी है, क्यों? पर इससे क्यास नहीं होगा, इससे तबाही नहीं आएगी। तबाही आज़ादी से आती है, पाबंदी से सुकून आता है, चाहे स्कूल हो, चाहे घर हो, चाहे मस्जिद हो, हर माहौल के अंदर पाबंदी से सुकून आता है, डिसिप्लिन। लेकिन शैतान क्या बताता है? नहीं, आज़ाद हो तो आज़ाद पैदा हुआ, आज़ाद जी। ठीक है, इंसान इंसान का गुलाम न बने, समझ में आता है, लेकिन अपने मालिक का गुलाम न बने, जो इसके वजूद का मालिक है, जिसने इसको आंखें दी देखने के लिए, जुबान दी बात करने के लिए, कान दिए सुनने के लिए, दिल दिया सोचने के लिए, उसका पूरा बदन वैसे भी उसका पाबंद है। दिल का कायदा धड़कने का अगर चेंज कर दिया जाए तो बहुत धड़कता है दिल, बंद कर दो इसको थोड़ी देर के लिए, सुकून से सो जाओ, सो जाओ। उसका धड़कना जरूरी है, अल्लाह ने कायदा बनाया उसके लिए। आदमी चाहे ना चाहे उस कायदे में बंधा हुआ है, और उस कायदे की पाबंदी से उसके जिस्म में खैर है। अगर उस पाबंदी से जिस्म को आजाद कर दिया जाए तो जिस्म की क्या है? खैर है, शर है उसका। खून दौड़ रहा है जिस्म के, क्यों दौड़ रहा है? खामखा बंद करो उसको, रोको, बैठ जा तू, रुक जा तू, क्या होगा? सड़ जाएगा बदन। जिस्म का दौरान, खून का जिस्म में दौरान उसके लिए भलाई है। सांस ले रहा है आदमी, बहुत खर्राटे ले रहा, बंद करो इसकी नाक, गया क्या? सांस लेने, बार बार सांस ले रहा है और सांस लेने में आवाजें कर रहा है, बंद कर दो उसको। बंद करने में फायदा है? नहीं। बंद का मतलब बंद, वो फिर मशीन चालू नहीं होगी, बंद हो जाएगी वो। अल्लाह ने उसको पाबंद रखा है कायदे का। वैसे भी आदमी पाबंद है, लेकिन अखलाकी एतबार से, अकीदे के एतबार से, उसकी उस महदूद आज़ादी में, जिसको आज़ादी मानता है कि अपने इख्तियार से वो सही गलत को चुन सकता है, सच बोले झूठ बोले, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसमें उसको आज़ाद रखा है। तू चुन, जिस्मानी एतबार से तू पाबंद है, तिब्बी एतबार से, मेडिकल एतबार से, फिज़िकल एतबार से, फिजियोलॉजिकल एतबार से वो पाबंद है, लेकिन अखलाकी एतबार से, अकीदे के एतबार से, चुनने के एतबार से वो आज़ाद है कि अपनी ज़िंदगी के लिए रास्ता वो चुने। अल्लाह ने उसको आज़ाद पैदा किया। अब कोई सही रास्ता चुनता है, कोई गलत रास्ता चुनता है। अब गलत रास्ता आदमी क्यों चुनता है? दो वजह से। एक वजह जहालत, दूसरी वजह ख्वाहिशात। और क्या है? एक वजह क्या है? नहीं मालूम रास्ता ये है या ये है, कौन सा है, सीधा या टेढ़ा, तो आदमी को मालूम नहीं होता है, लिहाजा आदमी गलत रास्ते पे जहालत की वजह से निकल जाता है। और कभी जहालत नहीं होती है, कभी ख्वाहिशात होती हैं कि सीधा रास्ता तो है लेकिन इस रास्ते पे कोई मिठाई की दुकान दिखाई नहीं दे रही है, इस रास्ते पे कोई बाग नहीं दिखाई दे रहा जिसमें लजीज फल हों। हाँ, ये जो टेढ़ा रास्ता जा रहा है, यहाँ पे तो बहुत दुकानें, लाइटिंग लगी हुई, यहाँ पे मिठाइयाँ हैं, यहाँ पर फल हैं, यहाँ पर जेवर हैं, यहाँ पर जैब जीनत है, यहाँ बड़े बड़े ओहदे हैं, यहाँ सब कुछ है, और शैतान भी डुगडुगी बजा के बुला रहा है उधर, इधर आ, यहाँ बहुत मौज मस्ती है, थोड़े लोग जा रहे हैं यहाँ पे, ये देख कितने लोग जा रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे गरीब मिस्कीन टूटे फूटे फटे पुराने कमज़ोर, ये देख ये जा रहे हैं यहाँ पे, ये देख कैसी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ भर भर के जा रही हैं यहाँ पे, यहाँ एंटरटेनमेंट है। ख्वाहिशात की वजह से आदमी सीधा रास्ता छोड़ के गलत रास्ते पर लज्जतों की तलब में निकल जाता है, और फिर सिरात मुस्तकीम पर मशक्क़त भी है, तकलीफ़ भी है, रोज़ा रखो, क्या बोले खाना पीना रह के भूखा रहने का,
सब घर में है, मालदार है, करोड़पति है, फिर भी भूखा। हाँ, हज करो, अच्छे खासे कपड़े छोड़ के दूसरे एहराम बांधो, इतने दूर जाओ, इतना खर्चा करो, नमाज पढ़ो, इतना अच्छा बिस्तर छोड़ के सर्दी के अंदर ठंडी में डंक मारता है पानी, उसमें हाथ डालो, क्या है ये? तो दीन पर क्या है, मशक्कत भी होती है। सिराते मुस्तकीम पर, दीन पर चलने में थोड़ी नफ्स के खिलाफ आदमी को चलना पड़ता है। कौन चले भाई, नफ्स को कौन मारे? लिहाजा जो नफ्स का गुलाम होता है, जिसकी गाड़ी का ड्राइवर नफ्स होता है, अब वो नफ्स क्या करता है, उसको बताए नहीं ये स्टेशन पे रुकना नहीं, अपने को चलो, अपने को वहाँ लज्जतों वाले स्टेशन पे रुकना है, ये तो मशक्कत वाला स्टेशन है, ये फरमाबरदारी वाला है, नहीं हमको आज़ादी वाले स्टेशन पे रुकना है। तो नफ्स क्या करता है, उसको उसकी ज़िंदगी भर उसको जहाँ चाहे रोकता है, जहाँ चाहे चलता है, ये नफ्स का ग़ुलाम हो जाता है। लिहाजा ये सीधे रास्ते को छोड़ के गलत रास्ते पे निकल जाता है। अब क्या करें, जैसा चल रहा हो वैसा चलने दें? नहीं, यहां जरूरत पड़ती है दाई की, उस्ताज की, मुरब्बी की, मुसलिह की, इस्लाह करने वाले की, दीन की तरफ बुलाने वाले की, कि वह अपने इल्म के जरिए से और अपनी तरबियत के जरिए से लोगों को हक बताए और हक वाले रास्ते पर चलाए। दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं। जिसको हक मालूम नहीं, समझा नहीं, उसको हक बताया जाए, समझाया जाए, ताकि उसके दिल में यकीन और इत्मीनान पैदा हो और हक सूरज की तरह रोशन हो जाए। हाँ, यही रास्ता है। एक क्लैरिटी, साफ बताना, ये हक है, यही रास्ता है। इत्मीनान, दलाइल की रोशनी में पुख्तगी के साथ समझा कर। और दूसरा ये कि तरगीब और तरहीब के ज़रिए से लोगों के दिल में हक की तलब और हक की अहमियत इतनी बिठा देना कि आदमी तकलीफ़ उठाने के लिए तैयार हो लेकिन हक को खोने के लिए तैयार नहीं हो। और इंसान को तक्वा के एतबार से गुनाहों से इतना मुतनब्बेह करना, इतना डरावा उसको सुनाना कि गुनाह के रास्ते पे जाने से वो डरे, गुनाह के रास्ते पे जाने से वो डरे। तो एक आदमी तरगीब और तरहीब के ज़रिए से एक दाई ऐसी तरबियत अफराद की करे कि वो अपने ईमान की कुव्वत से दीन पर चले। देखिए, गाड़ी मंजिल पे पहुंचने के लिए दो चीज़ें चाहिए। एक सही रास्ता मालूम हो, वरना कहीं की कहीं निकल जाएगी। दूसरा, गाड़ी में पेट्रोल होना चाहिए। गाड़ी के पास नक्शा तो है, सब मालूम रास्ता उसको, गाड़ी में पेट्रोल नहीं जाएगी गाड़ी। कितने लोग क्या करते हैं, गाड़ी लिया, नई गाड़ी है, वो किक मार रहा मार रहा मार रहा, नहीं चालू रही, क्यों? अरे अभी तो लिया, अच्छी गाड़ी है, क्या हुआ क्या मालूम? अरे भाई पेट्रोल है उसमें, पेट्रोल नहीं है तो गाड़ी चलेगी कैसे? तो ईमान की कुव्वत अगर नहीं है, रास्ता मालूम हो कि भी आदमी चलो नमाज को, चलो चलो इंशाअल्लाह हम आएंगे, ये इंशाअल्लाह वाली जो कौम है ये ऐसी क्यों है? क्या इसको मालूम नहीं नमाज है? है, गाड़ी में रास्ता उसको मालूम है, मस्जिद का रास्ता नहीं मालूम। ईमान का पेट्रोल उसके पास नहीं है, इसलिए गाड़ी उधर ही बैठी हुई है, आंगन में, बरामदे में, होटल में, उसके पास वो इतना पेट्रोल नहीं है जो उसको मस्जिद तक लेकर आए, ईमान की कुव्वत उतनी नहीं उसके अंदर है। तो एक इंसान के पास दोनों चीज़ें होना चाहिए, एक हक की मारिफत और दो ईमान की कुव्वत। ये दो चीज़ें अगर आदमी के पास हों तो उस आदमी को हक के रास्ते पर चलना आसान हो जाता है। दाई के ये दोनों काम होते हैं कि वो हक को दलाइल की रोशनी में इस तरह वाजे करता है कि लोगों को हक समझ में आए। قال الله قال رسول الله, ये दलील, ये दलील, ये दलील, ये हक है, ये सीधा रास्ता है दलाइल की रोशनी में। अब कुछ ढका छुपा नहीं रहता है। दो, तरबियत के ज़रिए से
वो ऐसा मजबूत उनको बना दे कि जो उन्होंने जाना उस पर चलना आसान हो जाए। ये दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। और ये चीज़ अगर समझ में आ गई आदमी को तो दावत का एक ऐसा बुनियादी नुक्ता उसको समझ में आ गया कि वो कोशिश करे, दावती काम करे तो किस महाज पर काम करे। अफराद में बिगाड़ क्यों आता है? समाज बिगड़ता है दो वजह से, एक इल्म की खराबी, दूसरे ईमानी जज्बे की खराबी। इल्म का बिगाड़ और ईमानी जज्बे का बिगाड़। तकवा आप बोल सकते हैं उसको, अल्लाह का खौफ आप बोल सकते हैं उसको, आखिरत की फिक्र आप बोल सकते हैं उसको। ये चीज़ अगर ज़िंदगी से निकल जाए, आप यहूद को देखिए, उनके पास क्या था? इल्म था उनके पास, जानते थे वो, लेकिन उनकी ज़िंदगी में अमल नहीं था। क्यों? तकवा नहीं। ثم قست قلوبكم من بعد ذلك, दिलों में सख्ती थी उनके, मालूमात थी उनको, इतनी सख्ती, इतनी ख्वाहिश परस्ती कि जब रसूल आके उनकी ख्वाहिश के खिलाफ उनको दीन की बातें बताते तो रसूलों के दुश्मन हो जाते, यहाँ तक कि रसूलों को कत्ल करने के लिए तैयार हो जाते। प्रॉब्लम क्या है? इल्म नहीं है। इल्म है लेकिन अंदर ख्वाहिशात इल्म के ताबे नहीं है, इल्म ख्वाहिशात के ताबे है। प्रॉब्लम क्या है? ख्वाहिशात इल्म के ताबे नहीं है, बल्कि इल्म ही ख्वाहिशात का ग़ुलाम बन गया है। जब इल्म ख्वाहिशात का ग़ुलाम बनता है तो ज़िंदगी में बेअमली आती है और दीन में तहरीफ आती है। ख्वाहिश के मुताबिक अल्लाह की किताब में ही तब्दीलियाँ करने लग गए हैं, हलाल और हराम में अपनी मनमानी करने लगे हैं। ये क्यों हुआ? इल्म ताबे हो गया ख्वाहिशात के। उल्टा दूसरी कौम नसारा, उनका क्या प्रॉब्लम था? बहुत जज्बा, कहेगा अल्लाह की महब्बत, अल्लाह के रसूल से महब्बत और दीन पे चलने का जज्बा, लेकिन मालूमात, बिल्कुल मालूमात नहीं, बल्कि अपनी अक्ल से अकायद घड़े तो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बना दिया। हर एक का बाप होता है, बगैर बाप के तो कोई पैदा नहीं होता। अब इनका कोई बाप नहीं है तो, और ये देखो मुर्दा को जिंदा भी करते हैं, तो जाहिर बात है जब इंसान इनका बाप नहीं तो कौन होगा? नऊज़ बिल्लाह, इनका बाप अल्लाह होगा, क्योंकि अल्लाह ही मुर्दा को जिंदा करता है। क्या कर दिया? अपनी जहालत में इज्तिहाद किया तो ऐसा अकीदा घड़ दिया जिससे वो इस्लाम के दायरे से खारिज हो गए। उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बना दिया। ये हो गया अकायद में। आमाल में अपनी तरफ से रहबानियत ईजाद कर दी और अल्लाह की हलाल नेमतों को अपने ऊपर हराम कर लिया, और ऐसे मुजाहदे किए जिनकी शरीयत में कोई असल नहीं थी, तो बिदात ईजाद कर ली है। तो अकीदे के एतबार से शिर्क में और अमल के एतबार से बिदात में मुबतला हो गए। क्यों? इल्म नहीं और जज्बा है। तो दोनों प्रॉब्लम इंसानियत के हमेशा रहेंगे, एक के पास इल्म है जज्बा नहीं, दूसरे के पास जज्बा है इल्म नहीं। तो एक गया बेअमली और बददीनी तक और दूसरा कहाँ गया? बिदात तक और शिरकियात तक। उम्मत मुस्लिमा का जायज़ा लेने के बाद फिर वाकई महसूस होता है कि आज मुसलमानों में भी यही हाल है। एक तबका है, उसको समझाने के तो बोलते ज़रा ठहरो, इस मसले पे 5 किताबें मैंने पढ़ी हैं, फिर नमाज क्यों नहीं पढ़ते? रफुलदैन का मसला मालूम है, फ़लाना मसला मालूम है, किसी को क्या मालूम है? एक इमाम का नहीं, 4 इमाम के कौल मालूम है उसको। इस मसले में कितने अकवाल उलमा के हैं? 8 कौल हैं। अच्छा, 4 इमाम 8 कौल, हाँ। लेकिन नमाज ज़िंदगी में नहीं, हलाल और हराम की तमीज़ ज़िंदगी में नहीं, बंदगी ज़िंदगी में नहीं। क्यों? इल्म है लेकिन अमल ज़िंदगी में नहीं, ईमान की क़ुव्वत ज़िंदगी में नहीं। दूसरा, आप देखेंगे कि
जज्बा है, लेकिन कैसा जज्बा है? मनमाना। ऐसा जज्बा है कि शबे मेराज में पूरी 100 रकतें जब तक के नहीं होती चाय नहीं लेता है, और हर 10 रकत पे एक चाय और बिस्किट, वापस से री एनर्जाइज चार्जिंग। रात भर 100 रकतें, क्यों? इल्म नहीं है लेकिन जज्बा है। बुजुर्गान दीन के नाम पे मोहब्बत इतनी, 100 बकरे दरगाह पे ले जाके कुर्बान कर रहा है, पैदल जा रहा है। कहाँ जा रहा? अजमेर शरीफ। कैसा? पैदल, मुजाहदा, माल से, जान से, हर एतबार से। तो एक आदमी के पास जज्बा है लेकिन इल्म नहीं उसके पास, दूसरा आदमी उसके पास इल्म है लेकिन जज्बा नहीं, ये बड़ी मुसीबत है। सही चीज़ ये कि इल्म और जज्बात दोनों हो, इल्म भी हो, इल्म सही हो, जज्बा कवी हो, सही इल्म और मजबूत ईमान, अच्छा जज्बा, ये दो चीज़ें जमा होना इंसान की सलाह, फलाह, नजात, सआदत, कामयाबी के लिए ज़रूरी है। दाई का काम ये होता है कि इन दोनों मैदानों में आवाम की तरबियत करें। एक का नाम है अत्तस्फिया और दूसरे का नाम है अत्तरबिया। एक तरफ इल्मी बिगाड़ की सलाह करें, दूसरी तरफ जज्बात की कमज़ोरी को दूर करके जज्बात दीन पर चलने की मजबूत करें, ताकि सही रुख पर मजबूती के साथ आदमी चलता रहे, रुके नहीं। ये दाई का काम होता है। हर दाई को इस बात का लिहाज रखना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आदमी मर्ज न जाने और इलाज के लिए बैठ जाए तो ऐसा आदमी इलाज करने के बजाय पेशेंट का नुकसान करेगा। लिहाजा पहला काम मर्ज़ के इलाज में, पहला काम ही होता है कि मर्ज़ की तशखीस की जाए, बीमारी क्या है, दवा क्या है और तरीक़ा क्या है। बीमारी क्या है, दवा क्या है और तरीक़ा क्या है। भाई आयोडेक्स अगर चाय में डाल के पी ले, सर दुख रहा है बहुत, डॉक्टर ने दिया है भाई, पूरे अल्लाह के बंदे ऐसा नहीं करते हैं। और एनासिन लेके उसको पीस के उसका चूर्ण बना के सर पे लगा दे, सर बहुत दर्द है भाई, चलेगा नहीं। उसको मालूम हो कि कौन सी दवा कैसे इस्तेमाल करते हैं, बोले शहद में शिफा है, ठीक, इतनी शीशी बना के गले में लटका ले शहद की, उसको पिया जाता है। हर मर्ज के लिए एक इलाज होता है, उस इलाज का एक तरीक़ा होता है। लिहाजा दाई, बहुत सारे लोग दावती जज्बा रखते हैं लेकिन फिर इस जज्बे के बाद उनके पास सही इल्म नहीं होता है, लिहाजा नुकसान होता है। बहुत सारे लोगों के पास कुरान सुन्नत का इल्म होता है लेकिन दावती जज्बा नहीं होता है, वो उसी रुके हुए पानी की तरह होते हैं जिसमें थोड़ी दिनों के बाद सड़ान पैदा हो जाती है, और कुछ ऐसे बहते पानी होते हैं कि कहीं भी बह निकलते हैं, कीचड़ बनाते हैं। इसलिए दाई सही इल्म के साथ, सही जज्बात के साथ, तसलसल के साथ काम करता रहे, ये बहुत ज़रूरी है। आइए कुछ बातें दाइयों के लिए, क्या बातें हैं, क्या प्रिंसिपल्स हैं, क्या उसूल हैं जिनको याद रखना ज़रूरी है। बहुत सारे उसूल हैं, कुछ उसूल हम लोग इंशाअल्लाह आज की इस मजलिस में देखेंगे। नंबर एक, दावती जिम्मेदारी का एहसास हो। आदमी को अपनी जिम्मेदारी मालूम नहीं है तो फिर कुछ भी फायदा नहीं। आदमी, हर आदमी को मालूम होता है, जॉब पे जा रहा, सर्दी गर्मी बारिश, क्यों जा रहा भाई, मफलर लपेटा हुआ है, सुबह सवेरे निकला एकदम बाइक के ऊपर जा रहा है, कहाँ जा रहा, काम पे, क्यों, आराम से सो जाता घर पे, आराम करता, इतनी ठंडी में क्यों निकला, और क्या बात कर रहे, बीवी बच्चों को कौन खिलाएगा, अच्छा ऐसा है क्या, इतनी सर्दी में क्यों जा रहा। उसको अपनी जिम्मेदारी का एहसास है, क्योंकि अगर मैं नहीं जाऊंगा तो मेरी बीवी, मेरे बच्चे क्या खाएंगे, क्या पहनेंगे, स्कूल की फीस, घर का किराया, लाइट का बिल, इलेक्ट्रिसिटी का, और न जाने कितने
हाँ चीज़ें कौन करेगा, छोड़ दो ना, क्यों करते, खाओ पियो खुश रहो। अरे मैं नहीं करूँगा तो कौन करेगा। अच्छा मैं नहीं करूँगा तो कौन करेगा। दुनिया के बारे में एहसास है, दीन के बारे में। बीवी को ना कुरान आता है पढ़ने, ना हदीस से उसका दूर का कोई रिश्ता है, नमाज की वो दुश्मन बनी हुई है। बच्चे दुनिया भर की खुराफात सीख के आ रहे हैं, स्कूल में सीख रहे, घर पे आके नाच रहे गा रहे, और न जाने कितने कुफरियात और शिरकियात, जाके वहाँ पे हाथ जोड़ रहे हैं, प्रेयर कर रहे हैं। क्या उनका, क्या उनकी दुनियावी ज़रूरत का तुझको एहसास है, दीनी ज़रूरत का एहसास नहीं। फलाने रिश्तेदार का निकाह है, उसके निकाह में मुझको ये करना है, इतना खर्च है, ये जिम्मेदारी मेरा करीबी है, मैं नहीं करूँगा तो कौन करेगा। जहन्नम की तरफ दौड़ रहा है वो पूरी तेज़ी के साथ में, उसको बचाने की जिम्मेदारी का एहसास नहीं, उसके निकाह के लिए भाग दौड़ करने का एहसास है। पढ़ो उसके एतबार से, बोले हमारी सोसाइटी के रूल्स हैं, मुझको भी कुछ अपनी तरफ से उसमें करना है, उसका बराबर एहसास है। लेकिन सोसाइटी, पूरी सोसाइटी, पूरा माशरा हमारा जहन्नम की तरफ जा रहा है, उसका एहसास किधर है। नंबर एक, आदमी को अपनी दीनी जिम्मेदारी का एहसास हो, कम से कम अपने घर वालों का तो एहसास उसको होना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कु अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ ईमान वालों बचाओ अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से। कहाँ है एहसास, हुक्म है अल्लाह का। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कुल्लुकुम मुराइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रायतिही, तुम में से हर एक सरपरस्त निगरान है, उससे मातहतों के बारे में पूछ होने वाली है। कहाँ एहसास है, एहसास नहीं है। दुनिया के बारे में एहसास है, लेकिन दीन के बारे में हमको एहसास कहाँ है। पहला ये चीज़ होना चाहिए। आज आलमी सतह पे इस्लाम को लोग मजाक उड़ा रहे, और हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग चैनल बदलने में बैठे हुए मशरूफ़ हैं। हम लोग घर में होटलों में मेनू देख रहे हैं, क्या है यहाँ पे, बिरयानी और न जाने क्या क्या इसमें मशहूर है। हम कॉलेजेस में और बड़ी बड़ी कंपनियों में, होटलों में, थिएटर्स में, और न जाने कहाँ कहाँ अपने औकात को गुजार रहे हैं। कोई व्हाट्सएप पे, कोई फेसबुक पे, कोई इंटरनेट पे, कोई क्या न जाने फिल्में देख रहा, क्या क्या कर रहा है। लड़कियों के साथ कितने कनेक्शन एक एक के, मल्टी डिमेंशनल, पूरा उसको देखो। लड़कियां ज्यादा दोस्त हैं उसकी, लड़के कम। क्या कर रहा, बोले दीन सिखा रहा उनको। अच्छा घर में दीन नहीं सिखा रहा, बाहर दीन सिखा रहा, इतना दीन का दाई तू। सोचिए आप क्या आज बिगाड़ फैलता जा रहा है, आदमी को एहसास नहीं जिम्मेदारी का। घर, पड़ोस, समाज, बस्ती, हमारा मुल्क, हमारी दुनिया कहाँ जा रही है। आज कोई खड़ा होता है कुरान के बारे में बोलता है, कोई खड़ा होता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बोलता है, कोई खड़ा होता है इस्लाम के बारे में बोलता है, कोई अल्लाह के बारे में, कोई कुरान के बारे में, क्या है। और हम भाई ज़्यादा टेंशन नहीं लेना, सुबह से शाम तक हमको गधे की तरह काम करना है, बिजनेस करना है, खाना पीना है, बस ओढ़ के सो जाना है, बहुत ठंडी है। फिर उसके अंदर चाय की प्यालियाँ सुबह में, फिर बिरयानी और न जाने क्या क्या खा पी के एकदम डकार लेके फिर वापस से खर्राटे। हमारी ज़िंदगी अगर ये है तो ये ज़िंदगी है। जानवरों की ज़िंदगी में, गधे में हमें फ़र्क क्या होगा बताइए, वो भी तो यही कर रहा है। एक जानवर में हमें फ़र्क क्या है, एक बैल जो खेत में लगा हुआ है उसमें हमें फ़र्क क्या है, वो भी मेहनत कर रहा है, हम भी मेहनत कर रहे हैं। हमारी ज़िंदगी का मकसद ये है, गधे की तरह मेहनत करें, क्या ये हमारी ज़िंदगी का मकसद है। मुसलमान होने की निस्बत से, अल्लाह का बंदा होने की निस्बत से, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होने की निस्बत से, आज जो इस्लाम के खिलाफ जो महाज खड़ा हुआ है उसमें हमारा क्या रोल है। ज़ुबान के एतबार से, माल के एतबार से, सलाहियतों के एतबार से, वसाइल के एतबार से, क्या कर रहे हैं हम लोग।
कोई अगर हमारे खिलाफ कोई पोस्टर छाप दे कि फलाना चोर है, डाकू है, ऐसा है वैसा है, झूठ कुछ भी है, जाते जाते गाड़ी देख, अरे मेरे बारे में ही, रुक जाएगा आदमी, पूरा पड़ेगा कौन लगाया ये, पूरा पूछेगा, बराबर जाके सफाई देगा, पूरा उसके खिलाफ केस करेगा, न जाने क्या क्या करेगा। क्यों? दुखता है अपने खिलाफ कोई बोलता है तो, और अल्लाह उसके रसूल के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ, कुरान के खिलाफ अगर दुनिया में बोला जा रहा है, सफाई नहीं देगा अपने बारे में, अरे मैं ऐसा नहीं किया, ऐसा था, ऐसा नहीं ऐसा था, मैं नहीं, मैंने कुछ नहीं किया, अपनी सफाई कितनी देता है? अगर कोई झूठा इल्ज़ाम आप पे लगाया, आप कितनी सफाई देते अपनी? फिर उसके घर पे जो भी जाए वही टॉपिक निकलेगा, क्योंकि इतना उसको शौक हो जाता है, हर एक को अपनी सफाई देगा, जिसको मालूम नहीं उसको भी सफाई देगा। लेकिन अल्लाह उसके रसूल के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ आज जो आलमी सतह पर महास खड़ा हुआ है, हम क्या कर रहे हैं? आज कितने लोग कुफ्र और शिर्क में मर रहे हैं, इस्लाम के नहीं मानने वालों को छोड़िए, इस्लाम को मानने वालों को देखिए, अल्लाह और उसके रसूल को मानने वाले, ये आज शिर्क में मुब्तला है, इनका क्या, इनको कौन इस्लाम की दावत देगा, इनको कौन कब्र परस्ती से बचाएगा? कितने मुसलमान हैं आज, आज कितने मुसलमान हैं जो आज कोई मुसलमान गैर मुस्लिम लड़की, मुसलमान है मुसलमान लड़की गैर मुस्लिम के साथ निकाह कर रही है, वो निकाह भी है और उसके साथ खड़ी है, पूजा कर रही है, नहीं हो रहा? कितने मुसलमान लड़के हैं, लड़की की वजह से क्रिश्चियन लड़की से निकाह किया और उसी के साथ वो उसको बाहर के ले जा रही है, वो चर्च में जाके जो कोने में ही सही ठहरा हुआ है, केक काट रहे हैं, खा रहा है, क्रिसमस मना रहा है, हैप्पी न्यू ईयर मना रहा है, नहीं हो रहा? धीरे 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 ये जो सेक्युलरिज्म की जो आलमी फजा बन रही है, ये मुसलमानों को इस्लाम से दूर करके कुफ्र, शिर्क, इल्हाद, ईसाइयत और न जाने किस किस चीज़ की तरफ ले जा रही है। हमारी क्या जिम्मेदारी है? कुछ नहीं भाई, हमारा क्या मसला है? हम खाएंगे पिएंगे कमाएंगे खूब, आज झोपड़ी है कल बंगला, आज हम छोटी चीज़ें हैं कल बड़ी चीज़ें, आज साइकिल बाइसिकल है बाइक है कल कार, हम इसके लिए तो पैदा हुए हैं, इसके लिए पैदा नहीं हुए हम लोग, और किसके लिए पैदा हुए हैं? खूब कमाएं, बड़े बड़े बंगले बनाएं और कब्र में चले जाएं, बेहतरीन कार खरीदें और लोगों के कंधों पे कब्र में चले जाएं, क्या काम आने वाला? खूब बैंक बैलेंस कमाएं, अच्छा माल जमाएं और फिर औलाद में छोड़ जाएं लड़ने के लिए, कोई तो रीजन होना चाहिए उनके लड़ने के लिए, कुछ तो छोड़ जाए आदमी के, लड़े आपस में, माल छोड़ जाए, क्या है मकसद जिंदगी का? हमारी क्या है? घटिया मकसद आदमी चुनता है, घटिया बन जाता है, आला मकसद आदमी चुनता है, आला बन जाता है, उसकी जिंदगी में ऊंचाई पैदा होती है उसके मकसद की वजह से, जो पहाड़ को अपना मकसद बनाए उसको वहां जाना है, ऊंचा जाता है वो, उसके उसके हौसले बुलंद हो जाते हैं, उसकी सलाहियतें आला हो जाती हैं, उसके अंदर उतनी पुख्तगी पैदा होती है, आदमी अपने मकसद के एतबार से तरक्की करता है। हम घटिया मकसद चुनेंगे, घटिया बन जाएंगे, आला मकसद चुनेंगे, आला बनेंगे। नंबर एक चीज़, हमारी ज़िंदगी का मकसद दावत होना चाहिए, सबसे बेहतरीन काम क्या? अल्लाह के दीन की दावत, चाहे इल्मी एतबार से उसमें हम शरीक हों, चाहे भाग दौड़ के एतबार से शरीक हो, मान लीजिए बयान सबको आना ज़रूरी है, नहीं ठीक है भाई, आप मेरे को बयान नहीं आता, मैं दावत नहीं दे सकता, ओके कोई बात नहीं, लेकिन बयान सुनने के लिए लोग आने वाले हैं, झाड़ू तो मार सकता है मस्जिद में, लोगों के लिए साफ पानी तो रख सकता है पीने के लिए, आने वाले दीन की बात सुनेंगे उनके लिए खाना तो बना सकता है कि नहीं बना सकता है? तो सब मिल के एक मकसद अपना अगर बनाएं कि हमारी ज़िंदगी का मकसद अल्लाह के दीन की इशायत है, अल्लाह के दीन को आलम में आम करना है, फिर जहाँ मेरी ज़रूरत पड़ेगी मैं उस जगह में काम आऊँगा, चाहे मुझको सीढ़ी की ईंट बनाया जाए या दीवार की या फिर कोई भी ईंट बना दी जाए, मैं वो ईंट बनने के लिए तैयार हूँ, इमारत के किसी भी हिस्से में मुझको लगा दिया जाए,
चाहे मुझको बुनियादों में दफन कर दिया जाए, किसी को दिखाई भी ना दूं, लेकिन पूरी बिल्डिंग मेरे ऊपर कायम है, किसी को दिखाई नहीं देता, ऐसी भी जगह मुझको डाल दिया जाए मैं वो काम करूंगा। मजबूती के लिए है, दावत की है, जिसकी जो जिम्मेदारी कहीं ना कहीं से अपनी सलाहियत दावत के लिए आदमी इस्तेमाल करें। ये बहुत जरूरी है कि कॉल के जरिए से, माल के जरिए से, सलाहियतों के जरिए से, भाग दौड़ के जरिए से, भाई कोई आदमी है मसलन, कोई आदमी दीन की बात सुनने के लिए आना चाहता, उसकी रिक्शा में बिठाया, लेके आया, बैठो भाई सुनो दीन की बात, उसने कितना बड़ा काम किया, वो भी दावत के अमल में शरीक है। दावत सिर्फ बयान का नाम नहीं है, दावत उस पूरे मजमूई अमल का नाम है जिसके ज़रिए से लोगों तक अल्लाह का दीन पहुंचता है। फिर हम ये देखें कि मेरी सलाहियत क्या है। कोई आदमी उसको बयान करना नहीं आता, लेकिन माइक सेटिंग बहुत अच्छी आती है उसको। अब उसने ऐसा माइक सेटिंग किया कि कई लोगों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचा, अब उसको सवाब नहीं मिलेगा। जिस तक बात जाएगी उस तक उसके सुनने का सवाब इसको मिलेगा। तो हम लोग अपनी सलाहियतों को दुनिया में सर्व करते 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 दुनियादार बन जाते हैं। हम थोड़ा और एक स्टेप आगे बढ़ें, हमको अल्लाह ने दुनिया के लिए पैदा नहीं किया है, दुनिया को हमारे लिए पैदा किया है कि नहीं? सोचिए गौर की, कभी ठंडे जहन से हम जब बिस्तर पर जाते हैं, खाना ना खा के एकदम ठीक ठाक होके, सब ख़त्म, आवाज़ सन्नाटा, लाइट बंद, जब हम करवट पे लेटते हैं, जब अपना दायना हाथ गाल के नीचे रखते हैं, उस वक्त हम सोचें कि मैं दुनिया के लिए पैदा हुआ या दुनिया मेरे लिए पैदा हुई, यानी उल्टा तो नहीं हो रहा? अल्लाह ने दुनिया को हमारे लिए पैदा किया है, हमको दुनिया के लिए नहीं। लेकिन बदकिस्मती से आज मुसलमानों का कितना बड़ा तबका है जो अपने आप को दुनिया के लिए बना चुका है, दुनिया को अपना बनाने के बजाय खुद दुनिया का बन गया, माल का गुलाम। इसलिए हदीस में क्या है, हलक अब्दुद्दीनार, दीनार का बंदा तबाह हो गया। आज हम दीनार के बंदे बने हुए हैं। कितने मुसलमान हैं कि जो माल के लिए कुछ भी कर सकते हैं लेकिन आमाल के लिए कुछ नहीं कर सकते। हमारी ज़िंदगी का हमको जायज़ा लेना है तो पहली चीज़ दाई के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी ज़िंदगी के लिए आला मकसद चुने। अल्लाह ने क्या फरमाया, कुंतुम खैरा उम्मतिन उख्रिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौन अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह। तुम बेहतरीन उम्मत हो, क्यों? ऐसे ही तुम्हारा नाम अहमद, मोहम्मद और अब्दुल्लाह है, इसलिए तुम अरब के लोग हो, इसलिए किस लिए तुम बेहतरीन उम्मत हो? अल्लाह ताला ने जब मकाम और मर्तबा बताया तो उसकी कीमत भी बताई, उसकी वजह भी बताई। उख्रिजत लिन्नास, तुम्हें लोगों के लिए चुन के निकाला गया है, तुम्हारा इंतखाब किया गया है, तुम्हें चुना गया है। क्यों, किसके लिए? दुनिया के लिए, माल के लिए। उख्रिजत लिन्नास, लोगों के लिए। लोगों के लिए का मतलब क्या, किस काम के लिए? लोगों के लिए। तअमुरून बिल मारूफ व तनहौन अनिल मुनकर, तुम लोगों को भलाई की ताकीद करते हो, बुराई से मना करते हो, और व तुमिनून बिल्लाह, और अल्लाह पर एतमाद रखते हो। मेरे पास पैसा आया तो मैं दीन का बहुत काम करूंगा, कब आएगा पैसा और कब काम करेगा? मेरे पास फलां चीज़ आएगी तो मैं काम करूंगा, ऐसा हुआ तो काम करूंगा, हज को जाके आने के बाद जब लोग हाजी साहब बोलेंगे तब दीन की बात करूंगा, अगले साल से इंशाअल्लाह, अगले रमजान से, अगले, कभी नहीं होता। अपनी मेरे पास माल है, मैं दीन का काम, मेरे पास सलाहियत है, मेरे पास इल्म है। वह तो मिनू नबिल्ला, तुम्हारा एतमाद किस पर है? अल्लाह पर। हमारे पास अल्लाह है तो बस, वह हमको और कुछ नहीं चाहिए, हमको अल्लाह चाहिए। अल्लाह की नुसरत अगर है तो इंसान को किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं। अल्लाह सब दे सकता है, अल्लाह सब दे सकता है, अल्लाह को किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम को क्या किया अल्लाह ने, डायरेक्ट
रसूल बना दिया, जाना पड़ेगा अभी किधर, फिरौन के पास, उसी से तो भाग के आए हैं। जाओ इधब इला फिरऔन इन्नहु तगा, जा फिरौन के पास। बहुत सरकश हो गया, इंफॉर्मेशन भी मिल रही है कैसा कंडीशन क्या है उसकी, बहुत डेंजर है वो, जाओ उसके पास। अरे मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, नहीं जाता मैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से सलाहियत मांगी, जिम्मेदारी कबूल की, हाँ तैयार हूँ मैं। लेकिन तैयार होने के बाद क्या, قال رب اشرح لي صدري, क्या कहा, ऐ अल्लाह मेरे सीने को इस काम के लिए खोल दे, ويسر لي امري, ये जो जिम्मेदारी मेरी है अल्लाह मेरे लिए आसान कर दे, واحلل عقدة من لساني, मेरी जुबान की गिरह को खोल दे, क्यों, يفقه قولي, वो मेरी बात को समझें, मेरी बात को समझें, लिहाजा मुझको बोलने की सलाहियत दे, दिल मेरा खोल दे, काम आसान कर दे, और वजअली वज़ीरन मिन अहली हारून अखी, मेरा एक मददगार भी दे दे, कौन, मेरा भाई हारून, वश्दुद बिही अज़री व अशरिकहु फी अम्री, मेरी पीठ को उसके जरिए पुख्तगी दे, यानी मेरा सपोर्ट बैकिंग उसको बना मेरे लिए, वह अशरिक हुफी अमरी, मेरे इस काम में उसको भी शरीक कर दे, अकेले मुझसे नहीं होगा, एक अच्छा आदमी चाहिए मुझको, मैं जानता हूँ, वो दे दे। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, قال قد أوتيت سؤلك يا موسى, ऐ मूसा जो भी तुमने मांगा हमने दे दिया, तैयार हो जा सब मिलेगा, तैयार तो हो, पहले सब चाहिए फिर करूंगा, अरे कब करता तू, अपने पास एक बंगला होना चाहिए, अपने पास इनकम सोर्स होना चाहिए, अपने पास ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, गया काम से ही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास क्या था, कुछ नहीं, खड़े हो गए सफा की पहाड़ी पर जब हुक्म आया, खड़े हो गए, जिम्मेदारी कबूल तो कर, मकसद बना तो सब तेरे कदमों में डालूं, तू तैयार तो हो, शादी में बराबर याद रहता लेकिन दावत में याद नहीं रहता, तैयार हो जाता सब अपने आप ठीक, जॉब पे नहीं जॉब भी लग जाता, हॉल भी बुक हो जाता, सब तैयारी हो जाती, एक बार तय हो जाता सब हो जाता, लेकिन दावत में पहले सब चाहिए फिर करेंगे, ये हमारी लाइल्मी बल्कि इल्म और हमारे जज्बात के बिगाड़ की अलामत है, हम तैयार तो हों, हम इस जिम्मेदारी के लिए तैयार तो हों। तो पहली चीज़ जो है वो ये कि हम अपनी ज़िंदगी का मकसद जानें, हमको क्यों पैदा किया अल्लाह ने, खा पी और मर जा, अब बताएं फिर जानवर में हमें फ़र्क क्या है, एक काफिर में हमें फ़र्क क्या हो जाएगा, खाने पीने को ज़िंदगी का मकसद हम बनाएं, पैसा जमाने को मकसद बनाएं, ये हमारा मकसद है, ये इससे घटिया मकसद क्या हो सकता है। अल्लाह के नज़दीक दुनिया की अगर कीमत मच्छर के पर के बराबर होती तो अल्लाह ताला काफिर को इसमें से पानी का घोंट पीने नहीं देता, इतनी भी कीमत नहीं है अल्लाह को इसकी। अब आदमी उसके लिए अपनी ज़िंदगी लगा दे, अल्लाह अकबर, पूरी ज़िंदगी इतनी कीमती ज़िंदगी, मोमिन की ज़िंदगी से ज़्यादा क्या कीमती है। अल्लाह वक्त की कसम खा रहा है, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर, कसम ज़माने की इंसान घाटे में, टाइम इंपॉर्टेंट है जिंदगी का, एक एक दिन कीमती हमारा, कहाँ जा रहा हमारा टाइम, कोई कैरम खेल रहा, कोई वीडियो गेम्स खेल रहा, कोई फिल्में देख रहा, कोई चैनल घुमा रहा है, एक चैनल पे 5 मिनट फिर बेचैनी, दूसरा चैनल फिर बेचैनी, तीसरा एक न्यूज़ देख रहा, फिर वो दूसरे चैनल पे जाके वही न्यूज़ देख रहा, क्या है ये हमारी ज़िंदगी है, ये हमारा मकसद है ज़िंदगी का, क्या कर रहे हैं क्या हम लोग। फिर अचानक मौत का फरिश्ता आता है, बोलता चलो बहुत हो गया तुम्हारा, चलो टाइम हो गया तुम्हारा, चलो थोड़ा काम है, चल, नहीं रुकता वो किसी के लिए, एक लम्हा नहीं रुकता किसी के लिए, ले जाता छीन के सबसे, फिर क्या करेगा बताइए, उसके बाद एक मर्तबा सुभान अल्लाह नहीं बोल सकता, एक सजदा नहीं कर सकता, हाथ उठा के तौबा नहीं कर सकता, दुआ नहीं कर सकता, किसी को पुकार नहीं सकता, कुछ नहीं, बंद, अभी बंद हो गया तेरा सब कुछ, ख़त्म। इदा मातल इंसानु इनक़ता अन्हु अमलु इल्ला मिन थलाथा, अगर इल्म छोड़ के गया पीछे तो मरने के बाद भी फायदा होगा नहीं तो नहीं,
तो हमारी ज़िंदगी क्या है, हम अपने पीछे कुछ छोड़ के तो जाएं, कुछ काम करके जाएं, किसी को हमारे ज़रिए हिदायत मिले, किसी को नहीं कम से कम नेक औलाद तो छोड़ जाए जो बोले अल्लाह मेरे बाप को मेरी माँ को माफ़ कर दे, दीन सिखाए मुझको, इतना भी नहीं लानत करे कि अल्लाह उनको जहन्नम में डाल उन्होंने नहीं सिखाया हमको। ऐसी औलाद भी होती है, लानत हो माँ बाप पे, कुछ भी छोड़े नहीं हमारे पीछे मोहताज करके गए हमको, दीन भी नहीं दिया दुनिया भी नहीं दी, माँ बाप पे औलाद लानत करती है, क्या करें हमारे माँ बाप ने सब हमारा बर्बाद करके गए, ऐसी भी औलाद है, गालियाँ देती है माँ बाप को। लिहाजा हम इसका ख्याल रखें कि हम क्यों जी रहे हैं, एक एक सांस हमारा हमको कब्र से करीब कर रहा है। थोड़ी देर पहले हम कब्र से दूर थे, अब थोड़े और करीब हो गए। थोड़ी देर पहले हम मौत से कुछ दूर थे, अभी हम और करीब हो गए मौत से, मालूम नहीं कब आने वाली है। कयामत थोड़ी देर पहले थोड़ी दूर थी, अभी थोड़ी और करीब हो गई है। और ये इतना तेज़ी से वक्त निकल जाता है, दिन दिन, हफ्ता हफ्ता, महीना महीना, साल साल निकल जाता है। बताइए उस साल का हिसाब नहीं होगा, ज़िंदगी किस काम में खर्च की नहीं पूछा जाएगा, क्या जवाब है हमारे पास। लिहाजा एक चीज़ पहली दाई के लिए ज़रूरी है, उसको अपनी ज़िंदगी की क़द्र हो, उसको अपनी सलाहियतों के मसरफ़ का इल्म हो। अल्लाह ने जो सलाहियतें मुझको दी हैं, मैं मिट्टी बिकवा देता हूँ बोल बोल के, ज़ुबान इतनी अच्छी लेकिन दीन के बारे में नहीं बोलता, क्या फ़ायदा तेरी ज़ुबान का, क्या फ़ायदा तेरी ज़ुबान का, तू मार्केटिंग एजेंट है लेकिन दीन की मार्केटिंग तेरे पास नहीं है, दीन के प्रोपगेशन तेरे पास नहीं, क्या फ़ायदा तेरी ज़ुबान का, क्या करना क्या तेरी ज़ुबान को लेके, सलाहियतें हमारी कहाँ जा रही, ये हमको देखना ज़रूरी है। और हम अपनी ज़िंदगी का मकसद जानें, हम दूसरों की तरह नहीं हैं, दूसरों के लिए अल्लाह ताला ने रखा है, खाओ पियो जानवरों की तरह और फिर देखेंगे क़यामत में तुमको, ये दूसरों के लिए हमारे लिए नहीं है। हम उस नबी के मानने वाले हैं जिसने अपने आखिरी दिन तक उम्मत को जहन्नम से बचाने की कोशिश की, बिस्तर पर पड़े हैं, चादर ओढ़ लेते हैं, फिर जब घबराहट होती है तो चादर से सर बाहर निकालते कहते हैं लानतुल्लाहि अलल यहूदी वन्नसारा इत्तखदु कुबूर अंबियाई मसाजिद, अल्लाह की लानत हो यहूद नसारा पर, उन्होंने अपने नबियों की खबरों को सज्दागाह बना लिया, क्यों, कहीं मेरी उम्मत ये ना करने लगे, उम्मत को मुतनब्बे कर रहे हैं कि कहीं उम्मत शिर्क में न जाए, उम्मत कब्र परस्ती में न जाए, आखिरी दिन फिक्र है, उम्मत कब्र परस्ती में नहीं जाना चाहिए। आज क्या है, आज नहीं उम्मत में कब्र परस्ती, नबी का डरना आखिरी वक्त में वाकई वाजिबी था, आपको एहसास था कि ये होगा इसलिए डरा रहे थे आप, और बदकिस्मती से आज उम्मत में सबसे बड़ी बीमारी क्या है, यही है, गांव गांव देहात देहात कहीं भी जाए आपको कब्र परस्ती मिलेगी आलमी सतह पर, यहाँ तक के बदकिस्मती से मस्जिद हराम के अतराफ़ को भी मक्का को शिर्क से भर दिया गया था। बताइए वो तो अल्लाह का एहसान है कि ऐसी हुकूमत वहाँ पे आई जिन्होंने सबसे पहले शिर्क के मज़ाहिर का खात्मा कर दिया, जो जाहिल हुकूमत इलाहिया का क़ियाम करने के दावे करते हैं वो ये नहीं देखते हैं, सऊदी के जो भी उलमा और वहाँ के हुक्काम को जो कुछ बोलना है बोलते हैं, वो ये नहीं देखते कि उन्होंने वहाँ पर आते ही क्या किया, सबसे पहले शिर्क को ख़त्म किया, चार मुसल्ले हटा के एक मुसल्ला के नहीं देखते, ये नहीं दिखाई देता है, बाकी सारी चीज़ें दिखती हैं उनको, उनमें भी कमी है, इसमें कोई शक नहीं कि कोई भी कामिल नहीं होता है, हर एक में कुछ ना कुछ कमी होती है। वो जो उनके बारे में बोलते हैं कि उनमें इतनी सारी बुराइयां हैं, ये घर चला के दिखा दे सही ढंग से, मस्जिद का इनको मुतवल्ली बनाओ, देखो कितनी अच्छी चलाते मस्जिद से, इतनी तो लियाकत है नहीं कि गली और बस्ती की मस्जिद चला सकें, मस्जिद तो दूर की बात, अपना घर नहीं चलाते सही ढंग से, वो मस्जिद हराम के पास बनेंगे तो क्या करेंगे वहाँ पे, सोचिए, वो तो अल्लाह का एहसान है कि वहाँ पे तौहीद को तो उन्होंने कायम किया है, ठीक है उनमें वो कामिल नहीं है, ये कामिल है क्या। तो दावत में इस बात को याद रखें कि हम अपनी ज़िंदगी का मकसद याद रखें, हमारी ज़िंदगी का मकसद अल्लाह के दीन की दावत है,
इसलिए कि उम्मत के बारे में अल्लाह ने फरमाया तुम बेहतरीन उम्मत हो, क्या करते क्योंकि तुम बहुत नमाजें पढ़ते हो, तुम तहज्जुद गुजार हो, तुम ये काम करते हो, बहुत कमाते हो, बिलियनर हो, क्या कहा अल्लाह ने तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, तुम्हारी ज़िंदगी का मकसद लोगों की खैर है, लोगों को हिदायत मिले, भलाई की ताकीद करना, बुराई से रोकना, ये तुम्हारी ज़िंदगी का मकसद है। तो नंबर एक चीज़ अगर ये आ गया बाकी चीज़ें बहुत आसान है, ये नहीं आया तो कुछ नहीं फिर। इसलिए कितने लोग होते हैं सलाहियतें होती हैं उनके पास लेकिन दावत का जज्बा नहीं होने की वजह से सलाहियतें सड़ जाती हैं, दीमक लग जाती है उसमें, सलाहियतें होने के बावजूद भी आदमी बर्बाद हो जाता है। क्यों? सलाहियतों के इस्तेमाल का जज्बा नहीं है दीन के लिए। तो इसके लिए पहली चीज़ हमारे अंदर ये होना चाहिए। नंबर दो, बहुत सारी बातें हैं लेकिन इख्तिसारन जिक्र कर रहा हूँ। नंबर दो, वसाइल की बजाय अल्लाह पर एतमाद, अपनी ज़ात पर दाई को क्या होना चाहिए, मैं बहुत इल्म वाला हूँ लिहाजा मेरे सामने कोई भी टिकता नहीं, मैं बातिल से टकराऊंगा, बातिल पाश पाश हो जाएगा, तू तुझको ऑलरेडी शैतान हाईजैक कर चुका है, तुझको मालूम भी नहीं, ये तू बोल रहा कैसा, इसीलिए तो बोल रहा है, तू बातिल से टकराएगा नहीं, तू बातिल की गाड़ी में बैठा हुआ है। बाज़ औक़ात दाई को शैतान ऐसा उछक लेता है उसको खुद को मालूम नहीं होता है, अपनी ज़ात पर एतमाद नहीं हो, मेरी सलाहियत, मेरी ज़ुबान, मेरा माल, मेरी डिग्री, मेरी टेक्नोलॉजी नहीं। दाई का एतमाद किस पर होता है? अल्लाह की ज़ात पर, ये बहुत ज़रूरी है कि सारे वसाइल अपनी जगह, उनका इस्तेमाल होना चाहिए, टेक्नोलॉजी दीन के लिए इस्तेमाल हो, आदमी की सलाहियतें दीन के लिए इस्तेमाल हों, लेकिन एतमाद सलाहियतों पर नहीं होना चाहिए, एतमाद टेक्नोलॉजी पर नहीं होना चाहिए, एतमाद किसी शख्सियत पर नहीं होना चाहिए, एतमाद किस पर होना चाहिए? अल्लाह पर। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, ए नबी जब आप पुख्ता इरादा कर लें तो फिर अल्लाह पर भरोसा रखिए, अल्लाह पर तवक्कुल कीजिए, إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ, अल्लाह ताला उन लोगों को पसंद करता है जो अल्लाह पर एतमाद करते हैं। आगे क्या है? إِنْ يَنْصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ, अगर अल्लाह तुम्हारी मदद पर हो तो तुम पर कोई गालिब नहीं आ सकता है। وَإِنْ يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ, और अगर वही तुम्हारा साथ छोड़ दे तो फिर कौन है जो उसके बाद तुम्हारी मदद करे? अल्लाह तुम्हारा साथ छोड़ दे तो फिर और किसकी मदद तुमको फ़ायदा देगी? وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, लिहाजा ईमान वालों को चाहिए कि वो अल्लाह ही पर तवक्कुल करें, बल्कि ईमान वाले وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, ईमान वालों को चाहिए कि वो किस पर भरोसा रखें? अल्लाह पर। इसका बहुत बड़ा फ़ायदा होता है, गांव में अकेला आदमी है, अब वो सोचे मेरे पास ना टेक्नोलॉजी, ना मेरे पास सलाहियत, ना कुछ, ना क्या क्या होता, अब कुछ भी नहीं होता, तो आदमी क्या हो जाएगा? शट डाउन, ठप हो जाएगा। लेकिन वो एतमाद रखे, नहीं, अल्लाह मेरी मदद पर है, अल्लाह रास्ता निकालेगा। तो अकेला आदमी भी अगर किसी गांव खेड़े पहाड़े में पड़ा हुआ है तो वो आदमी वहाँ कुछ न कुछ काम करेगा अल्लाह के भरोसे पे, उसको हिम्मत आएगी। तवक्कुल इंसान की हिम्मत होती है, तवक्कुल अल्लाह की मारिफत के नतीजे में पैदा होता है। किसी का तवक्कुल चीज़ों पर होता है, वसाइल व असबाब पर होता है, किसी का अल्लाह पर होता है। वसाइल व असबाब नाकिस होते हैं, खो भी जाते हैं, टूट फूट भी जाते हैं, नहीं भी होते हैं, अल्लाह हमेशा होता है, अपनी सारी कुदरत के साथ होता है। लिहाजा जो अल्लाह पर तवक्कुल करता है उसका भरोसा कमज़ोर नहीं होता है, उसकी हिम्मत हमेशा 100% चार्ज्ड होती है, वो पूरा हमेशा अपनी क़ुव्वत पर बाकी रहता है, उसको घबराहट नहीं होती है, वो मज़बूत रहता है। दूसरा ये
कि उसमें घमंड भी नहीं आता। मैं गया काम से। बहुत सारे लोगों का ज्यादा है, मैं ऐसा हूं, मेरे पास डिग्री है, मैं ऐसा बोलता हूं, मेरे पास ये सलाहियत है, मुझको इतनी जुबानें आती, मुझको इतनी आयतें याद हैं, मुझको इतने हदीसें याद हैं, मैं ऐसा हूं, बहुत होशियार हूं। बैठ। मैं नहीं, मैं किसने कहा था? आना खैरुम मिन्हु। मैं, पहला जुमला क्या है उसका? आना खैरुम मिन्हु, मैं इससे बेहतर हूं। मैं जहां आता वहां नुकसान शुरू हो जाता है। अल्लाह, ईसा अलैहिस्सलाम का भी पहला जुमला क्या था, जिसको लोगों ने अल्लाह का बेटा बना लिया, बल्कि अल्लाह मानने लग गए? सालिसु सलाता, ईसा अलैहिस्सलाम ने पहला जुमला अपना इंट्रोडक्शन कैसे कराया? قال إني عبد الله, मैं अल्लाह का बंदा हूं। आदमी में वाकई बंदगी के जज्बात हो, मैं कुछ भी नहीं भाई, अल्लाह असल है। बहुत मुश्किल है ना, बहुत मुश्किल पड़ता है सब करके, अल्लाह मैं भी थोड़ा कोने में कहीं तो कुछ तो, कुर्सी नहीं तो कम से कम थोड़ा तो कुछ तो हो, चटाई तो हो, कुछ तो मेरे लिए जगह हो, कुछ भी जगह नहीं चाहिए, सब बनकर कहीं नहीं, अल्लाह। اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا। ए नबी, اذا جاء نصر الله والفتح, जब अल्लाह की मदद आ जाए, फतेह आ जाए, और आप देखें कि लोग फौज दर फौज इस्लाम में, अल्लाह के दीन में दाखिल हो रहे हैं, क्या करो? मैंने किया है साहब, ऐसा नहीं, तो आप क्या करो? فسبح بحمد ربك, अपने रब की पाकी बयान कीजिए, उसकी तारीफ कीजिए, अपने रब की हमद के साथ उसकी पाकी बयान कीजिए। अल्लाह बेऐब है, हम तो भाई जो भी करेंगे ऐब वाला ही काम हमारा होता है, हमारा काम परफेक्ट नहीं, अल्लाह जो करता है परफेक्ट करता है, लिहाजा हमारे काम में कुछ तो कमी है। और सारी तारीफ अल्लाह के लिए, हम लोग तारीफ के लायक नहीं है। वस्तग़फिरहु, और हम अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करते हैं, जो भी कोताही भूल चूक काम में हमसे हुई, अल्लाह से क्या कीजिए? इस्तिग़फ़ार कीजिए। देखिए, अल्लाह की तस्बीह, अल्लाह की तहमीद, और अपने लिए क्या? इस्तिग़फ़ार, अल्लाह माफ़ कर। अरे इतना बड़ा काम करके क्या कर? अल्लाह जो गलती भी माफ़ करते हैं। ये जज्बा दाई में होना चाहिए। अपनी नफ़ी के बगैर तौहीद कामिल नहीं होती। हम साहब की नफ़ी करते, ये बुत नहीं, लात नहीं, उज्जा नहीं, मनात नहीं, फलाना नहीं, वद नहीं, सुआ नहीं, यगूत नहीं, यौक नहीं, नसर नहीं, कुछ भी नहीं, अपने को भूल जाते हैं। इसलिए सबको गिनने में अपने को अक्सर आदमी तो सबका इनकार करता, तेरा कहाँ है? ये बुत तोड़ पहले, ये बुत इबलीस ने नहीं तोड़ा, इसलिए नुकसान में आया। इबलीस का बुत कौन था? अन मैं। ये बुत अक्सर आदमी नहीं तोड़ पाता, ये सब मैंने किया, ये मेरी वजह से हुआ, मैं नहीं होता तो नहीं होता। अच्छा बैठ जा तू, अच्छा तेरे बगैर भी दीन था, तू नहीं रहेगा तब भी दीन रहेगा, तू कौन है? लिहाजा आदमी दावत के मैदान में अपनी नफी करना नहीं भूले, पहले अपनी नफी करे, अल्लाह की जात पर एतमाद रखे, मैं नहीं अल्लाह। ये बहुत मुश्किल होता है, खुसूसन सलाहियतें जब इंसान के पास होता, जितना ज़्यादा सलाहियतें वसायल उसके पास होती हैं, उतना ज़्यादा ये मुश्किल होता चला जाता है, बशर्ते कि वाकई इंसान अपनी असल हैसियत को और अल्लाह के मकाम को जान रहा हो। तो ये तौहीद की कमाल का नतीजा होता है कि वाकई आदमी पहचानता है मेरी हैसियत क्या है। तो यहाँ अल्लाह ने क्या फरमाया? वअलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून, ईमान वालों को चाहिए कि वो किस पर भरोसा रखें? अल्लाह पर। आप देखिए, मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा के पास गए आखिरी वक्त, क्या कहा? ऐ चचा, ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लो, मैं तुम्हारे लिए सिफारिश करूंगा अल्लाह के पास। बोल रहे हैं साथ वाले क्या बोल रहे हैं? अरे अपने माँ बाप दादा के दीन को छोड़ दोगे भतीजे की वजह से? अतरगब अम मिल्लत अब्दुल मुत्तलिब, अपने दादा अब्दुल मुत्तलिब के दीन को छोड़ दोगे? अबू जहल वगैरह यही कहते रहे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत देते रहे। आखिरी बात अबू तालिब ने क्या कही?
मैं बाप दादा के दीन पर हूँ, फाइनल डिसीजन ख़त्म, उसी पर मौत होगी। अल्लाह ताला ने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आयत क्या नाजिल की, इन्नका ला तहदी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा व हुवा अअलमु बिल मुहतदीन। ए नबी, आप जिसे चाहो उसे हिदायत दे दो, ऐसा नहीं है, आप जिसे चाहो उसे हिदायत नहीं दे सकते, बल्कि अल्लाह जिसको चाहेगा हिदायत देगा। और अल्लाह को खूब मालूम है हिदायत वाले कौन है, यानी हिदायत के हकदार कौन है, अल्लाह को खूब मालूम है। अल्लाह का डिसीजन चलेगा, आपका नहीं। दाई हैं बेहतरीन बात करने वाले हैं, जिस पर कुरान नाजिल हुआ, जिसको अल्लाह ने अपनी तरफ से इल्म दिया, وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا। आपको ए नबी अल्लाह ने वो सिखाया जो आप पहले नहीं जानते थे, और अल्लाह का आप पर बड़ा फजल रहा है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी कोशिश के बावजूद, अबू तालिब करीब इतने कोई दुश्मन थे अबू तालिब कि चलो भाई दुश्मन हो तो कहे नहीं मानता मैं, दुश्मन है ये मेरा, इतनी मोहब्बत करने वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, आपका आपके लिए ढाल बनने वाले, आपकी तकलीफ़ों में आपके साथ शरीक रहने वाले, लेकिन अबू तालिब ने आखिरी वक्त क्या कहा, नहीं नहीं मानता मैं। ठीक है, भतीजा है, मोहब्बत है अपनी जगह, लेकिन नहीं, मेरा दीन वही जो बाप दादा का था, मैं उसी दीन पर हूँ, नहीं माना। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके दिल में हिदायत दाखिल कर सके, नहीं। इंसान अपनी हदों को जाने, वो ये बात माने कि हिदायत मेरे हाथ में नहीं है। बहुत सारे दाई ये भूल जाते हैं कि हिदायत मेरे हाथ में नहीं, दावत की तौफीक अल्लाह मुझको दे तो बहुत अच्छी बात, दावत मेरे बस में है, हिदायत मेरे हाथ में नहीं है। आदमी ये मानने लगता है कि मेरे ज़रिए लोगों को, बहुत लोगों को हिदायत मिली, हिदायत अल्लाह जिसको चाहता है देता है, अल्लाह नहीं दे तो हिदायत मिलने वाली नहीं है। इससे दाई में दो चीज़ें जो नुकसान वाली हैं नहीं पैदा होती हैं जब आदमी अल्लाह पर एतमाद करता है, एक तो मायूस नहीं होता, दूसरे उसमें घमंड पैदा नहीं होता। जब अपने वसाइल और अपनी सलाहियतों को देखता है, अगर वो कम हो तो क्या हो जाएगा, मायूस, लेकिन अल्लाह से उसकी उम्मीद बंधी हो तो बोलता आज नहीं तो कल तो मानेंगे, आज नहीं तो कल मानेंगे। उम्मीद आदमी को होती है, क्यों, मेरे हाथ में थोड़ी है, अल्लाह के हाथ में सारे लोगों के दिल हैं, जब चाहे किसी को भी हिदायत दे सकता है। तो आदमी के अंदर उम्मीद पैदा होती है, नाउम्मीदी नहीं, जब अल्लाह पर एतमाद होता है, निगाह अल्लाह पर होती है। और दो, उसका घमंड टूटता है, घमंड नहीं आता, मैं नहीं आता, अल्लाह हिदायत देने वाला मेरा क्या है, मैं तो बस पहुंचाने वाला हूं, अब अल्लाह जिसको चुने उसको हिदायत मिलेगी, मेरे बस में कुछ भी नहीं, अगर होता तो इतने सबको मिल जाती हिदायत। तो इससे क्या होता है, उसके अंदर अकड़ पैदा नहीं होती, उसमें तवाज़ो पैदा होती है। और ये दोनों चीज़ें बहुत ही आला नेमतें हैं, अल्लाह से उम्मीद होना और तवाज़ो का होना, जिससे मज़ीद दावत में फ़ायदा होता है। समझ में आई बात। तो दूसरी चीज़ क्या होना चाहिए, आप किसी को दावत दे रहे हो, अब इसमें क्या होता है, जब आप अपने ऊपर भरोसा रखें तो चिड़चिड़ापन भी आप में आता। देखिए बाज़ औक़ात बाज़ दुआत का कैसा होता, कोई दूसरा समझा रहा और एक आदमी नहीं मान रहा, इतना गुस्सा नहीं आता, जब खुद समझा रहा और नहीं मान रहा तो बहुत गुस्सा आता, क्यों भाई ये फर्क क्यों, ऐसा फर्क क्यों, बात तो वो भी अल्लाह की कर रहा था, तू भी अल्लाह की कर रहा है, उसकी बात नहीं मानने पे गुस्सा इतना नहीं आया, तेरी बात जब नहीं माना तो गुस्सा क्यों आ रहा है, इखलास की कमी की वजह से। अब इसमें नफ्स भी शामिल, मैं बोल रहा हूं फिर नहीं मान रहा, गुस्सा इस पर नहीं है कि अल्लाह की बात नहीं मान रहा, गुस्सा किस पे है, मैं बोल रहा और नहीं मान रहा, क्योंकि अगर वाकई अल्लाह की बात पर गुस्सा आता तो उसके वक्त में भी आता, लेकिन मैं जब बोल रहा हूं और नहीं माना तो इसमें नफ्स भी, ये समझ में नहीं आता है, असल में बहुत थिन लाइन होती है, गुस्सा इसलिए आता है कि मेरी बात वो नहीं मान रहा, मेरी बात नहीं मान रहा हो, ये इंसान की दाई को समझना चाहिए, बीमारियों में से है। अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए।
तो अपनी ज़ात और सलाहियत और वसाइल और असबाब पर एतमाद नहीं करे, बल्कि किस पर एतमाद हो? अल्लाह की ज़ात पर। आइए और आगे बढ़ते हैं। नंबर तीन, तीसरी चीज़ क्या होना चाहिए? इल्म और बसीरत और हिकमत। आदमी के पास इल्म नहीं तो दावत दे सकता हो? दावत देगा काहे की? दीन ही मालूम नहीं। भाई तौहीद पे आ जाओ, तौहीद क्या है मालूम नहीं। अरे तौहीद पे बुला रहे, तेरे को तौहीद नहीं मालूम? हाँ हाँ मालूम नहीं तो क्या हुआ, पढ़ाओ। वो ऐसे ही जिसे आदमी से कहा जाए मेरे घर पे आओ, बोले कहाँ, बोले मेरे को भी नहीं मालूम। अरे तेरे को नहीं मालूम तो जाओ किधर में? तो एक आदमी को खुद दीन मालूम नहीं, वो क्या दीन की दावत देगा? कोई आदमी जो खुद रास्ता नहीं जानता हो कैसे रहबर बन सकता है? रहबर तो वही बनेगा जो खुद रास्ता जानता हो। लिहाजा दाए के लिए तीसरी चीज़ ये है कि वो दीन का इल्म रखता हो, और सिर्फ इल्म नहीं बल्कि इल्म के साथ उसके पास क्या हो? बसीरत हो। उसको मालूम हो कब क्या बोलना चाहिए, कौन सी बात कब बोलना चाहिए, कौन सी बात किस अंदाज में बोलना चाहिए। अल्फाज का इंतखाब, औकात का इंतखाब, अंदाज का इंतखाब, उसको सही ढंग से बोलने आए, उसको कौन से टाइम पे क्या बोलना उसको मालूम होना चाहिए। कौन से टाइम पे क्या बोलना चाहिए उसको मालूम होना चाहिए। हिकमत के साथ बात करें। अब एक मालदार से बात कर रहा है आदमी, बजाय उसको ये बताने के कि इंसान अगर अपने माल को दीन के लिए खर्च करे, अल्लाह की रिदा के मुताबिक खर्च करे, हलाल कमाए, हलाल खर्च करे, तो बहुत बड़ी है। सच्चे ताजिर क़यामत के दिन अम्बिया और सिद्दीकीन के साथ में होंगे। ये बताने की बजाय आदमी कहे दूसरी बातें शुरू कर दे कि मालदार लोग 500 साल बाद में जन्नत में जाएंगे। अब बोला भाई क्या करूँ मैं, निकलो बाहर, मेरे घर में आके मुझको भी 500 साल लेट कर दिया। कब क्या बोलना चाहिए आदमी को मालूम होना चाहिए कि एक आदमी मवाद का इंतखाब, वक्त का इंतखाब के कौन से वक्त में। अब वो आदमी बैठा डोल रहा है और उसको बोला ज़रा सुन कुरान हदीस, नहीं सुना तो काफिर। और उस आदमी को नींद, अभी वो नाइट ड्यूटी करके आया है और तू सो के आया है, अच्छा एकदम फ्रेश चाय वाय पी के आया, वो बेचारे रास्ते में मिला बाइसिकल के ऊपर, ठहर जरा सुन जरा मेरी बात, बैठा के उसको बात कर रहा है, क्या समझेगा उसको? वक्त आदमी समझे कि कौन से वक्त उसको बात करना चाहिए। वो जा रहा उसकी ट्रेन छूट रही, बोले एक बात सुनो दीन की एक घंटा। और बोले मेरे ऑफिस में मीटिंग है। अरे काहे की मीटिंग, सुनो यहाँ पे अल्लाह का दीन, नहीं माना तो काफिर। ये काफिर की गन मशीन जो हम लोग लेके घूमते हैं, कभी गोलियां उल्टी भी चलना शुरू हो जाती है उसमें से। हम लोगों को चाहिए कि हम बसीरत के साथ दावत दें, दलील के साथ में और हिकमत के साथ दावत दें। बहुत सारे दुआत इसका इल्तिज़ाम नहीं करते हैं। नरमी के साथ, शफकत के साथ, इंसान का मकाम और मर्तबा देखकर बात की जाए, इंसान का मकाम और मर्तबा देखकर बात की जाए। बड़े छोटे की उसको तमीज़ हो, बड़े छोटे की तमीज़ हो, उसको नरमी से बात करना आता हो, उसकी बात ऐसी हो कि कम से कम खुद तो समझे। कई लोग बात करते हैं और जिससे बात कर उसको बोलते कहाँ था मैं, अरे तुझको खुद याद नहीं तू कहाँ है, क्या बोला मैं उसको पूछते, वो बोलता हाँ नहीं मुझको मैं भी सुना नहीं। बोलता ये क्या मुसीबत है, एक तो सुनो ऊपर से याद रखो और आप याद नहीं रखेंगे, अरे आपकी बात आपको याद नहीं, ये भी अच्छी ज़बरदस्ती है। अच्छा उसको याद नहीं तो बोलते हाँ ध्यान से नहीं सुन रहा, अब तू ध्यान से बोल रहा किधर, तुझको याद नहीं है तो मुझको कहाँ से याद रहेगा। तो आदमी को कम से कम खुद समझे कि क्या बोल रहा है वो। ये चीज़ अगर नहीं होगी तो दावत से बाज़ औक़ात फ़ायदे के बजाय नुकसान होता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कुल हाज़िही सबीली अदउ इलल्लाह, ए नबी आप कहिए
ये मेरा रास्ता है, हादही सबीली, ये मेरा रास्ता है। अदउ इलल्लाह, मैं अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ, मेरी ज़िंदगी का मकसद ये है मुसलसल, ये मेरा रास्ता है, मेरी ज़िंदगी का सफ़र इसी में चलता है। क्या करता हूँ मैं, किसकी तरफ बुलाता हूँ? अला बसीरतिन, बसीरत के साथ बुलाता हूँ, ऐसे ही नहीं बल्कि हिकमत के साथ, बसीरत के साथ, दलील के साथ बुलाता हूँ, सूझबूझ के साथ बुलाता हूँ। मैं अकेला नहीं, अना व मन तबअनी, मैं भी और मेरी इत्तिबा करने वाले भी हैं। जो मेरी इत्तिबा करते हैं वो अपनी ज़िंदगी में दावत का एहतमाम करते हैं और दावत हिकमत और बसीरत के साथ देते हैं। तो दावत में तसलसल और हिकमत दोनों ज़रूरी है। बदतमीज़ी के साथ आदमी किसी से बात करे तो मानने वाला भी बाज़ औक़ात नहीं मानता है। बाज़ औक़ात गलत ढंग से आदमी दावत देता है तो फ़ायदे के बजाय नुकसान होता है। आदमी को दावत ऐसे तरीके से देना चाहिए कि नहीं मानने वाले के दिल में भी मानने का जज्बा पैदा हो, इकराम के साथ, एहतराम के साथ उसका मकाम याद रखे, उसका मकाम याद रखे। अब कोई बुज़ुर्ग आदमी है, नहीं मालूम उसको दीन, बजाय इसके कि उसको आदमी यूँ कहे कि आप इतने बुज़ुर्ग हैं, आपकी दुआओं से हमको फ़ायदा हो सकता है, इस्लाम में बुज़ुर्ग का बहुत बड़ा मकाम है, उम्र दराज हज़रात का बहुत एहतराम करने का हमको हुक्म दिया गया है, देखिए हदीस में ऐसा है कि वो हम में से नहीं जो हमारे बड़ों का एहतराम न करे, छोटों पर रहम न करे और उलमा की कदर न करे, तो उलमा का बहुत बड़ा मकाम है। अगर आप भी दुरुस में आएँ, आप भी कुरान सुन्नत पे हमारे साथ शरीक हो जाएँ इस काम में, तो बहुत बड़ा फ़ायदा हो सकता है। ये बोलने की बजाय आदमी कहे इतनी बड़ी उम्र हो गई चचा, अभी तक तुमको तौहीद नहीं मालूम, तो क्या किए, टाइम वेस्ट किए तुमने पूरा, क्या भी मालूम नहीं तुमको, तो किए क्या तुम, टाइम पास किए जिंदगी भर, अभी मरे होते अच्छा हुआ जिंदा है मैं मिला तुमको, ऐसे ही मर जाते तो जहन्नम में जाते, अभी तो भी सुधरो। अब ये बताए ये तरीका क्या है, ये शॉर्टकट है लेकिन रॉन्ग कट है, इससे फायदा होगा कि नुकसान? नुकसान। तो आदमी मरातिब लोगों की याद रखे, सलीका उसमें। हमारे यहाँ बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है कि तुम लोग सलीके से दावत नहीं देते हो, बहुत झटके वाली दावत देते हो, खाते नहीं झटके वाला गोश्त लेकिन देते हो झटके वाली दावत, और ऊपर से दलील क्या है, हक कड़वा होता है। हाँ ठीक है, और थोड़ा कड़वा करेला मिला के बोलो उसमें। भाई एक डॉक्टर भी क्या करता है, कड़वी दवा हो तो थोड़ा मीठा बना के देता है उसको ताकि लोग खाएं उसको, आप थोड़ा और उसमें कड़वा मिला के देंगे तो कौन खाएगा आपकी दवा, कौन खाएगा दवा? वो हक बिलाशुबा कड़वा होता है, आप उसको अच्छे अंदाज में पेश करो। इसलिए मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने क्या कहा, फिरौन के पास जाओ, फकूला लहू कौल लयिन लअल्लहु यतज़क्करु औ यख्शा। फिरौन के पास जा रहे, कैसा है वो, सरकश हो गया है, नहीं मानता किसकी भी, इतना बड़ा बादशाह है वो, किसकी मानेगा, सब उसकी मानते, वो तुम्हारी मानेगा? उससे नरमी से बात करो जाके, बड़े लेवल का आदमी है, बहुत बिगड़ा हुआ है लेकिन उसके हाथ में क्या है, ओहदा है, वो हाकिम है, बादशाह इतना बड़ा हो। वो फिरऔन अदिल औताद, हमेशा फौज तैयार रहती है उसकी, वो रुबूबियत का दावा करने वाला है, وقال انا ربكم الاعلى, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब। अब उसके पास जा रहे हैं, उसके साथ अगर सख्ती से बात करेंगे तो क्या होगा, गुस्से में आएगा, एक बार नफ्स जागेगा मानेगा नहीं। जब आदमी का नफ्स बेदार हो जाता है वो मानता नहीं, इंसल्ट करके आप किसी को हिदायत की तरफ नहीं ला सकते, बहुत मुश्किल है, बहुत कम लोग होते हैं जो इतने बेनफ्स होते हैं कि अपने इंसल्ट पर ध्यान ना दे, हक बात पर ध्यान दे, बहुत कम होते हैं, बहुत कम होते हैं, बल्कि बहुत सारे उमूमन इंसान ऐसा होता है कि जब नफ्स पर ज़र्ब पड़ती है तो हक बात भी नहीं मानता, जा नहीं मानता, ऐसा होता है। आप उसके नफ्स को मत जगाओ, आप उसके नफ्स को मत जगाओ और उसको हक बात सुनाओ। तो क्या कहा, फकूल लहु कौलन लयीनन, तो तुम क्या करो, कौलन लयीनन, नन बात उससे जाके करो, फिरौन से, क्यों, लअल्लहु यतज़क्करु औ यख्शा, बहुत मुमकिन है
वो नसीहत मान ले। बहुत मुमकिन है वह अल्लाह से डरने वाला हो जाए, उसमें खशियत पैदा हो, अल्लाह का खौफ पैदा हो। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह नरमी का हुक्म दे रहा है और अच्छे नतीजे की उम्मीद दिला रहा है, जबकि अल्लाह को मालूम है वो मानने वाला नहीं, लेकिन अल्लाह फिर भी दाई को क्या कर रहा है, नहीं तुमने डिसिप्लिन से चलना चाहिए, ये मत देखो मानेगा कि नहीं मानेगा, तुमने काम सही करना चाहिए। मूसा अलैहिस्सलाम ने भी ये नहीं किया अल्लाह मानेगा कि नहीं मानेगा, नहीं, उन्होंने कहा जब अल्लाह ने हुक्म दिया है तो उसको पूरा करना पड़ेगा, मानेगा नहीं मानेगा वो अल्लाह के हाथ में है, लेकिन हमारा काम कैसा होना चाहिए, सही। हम क्या करते हैं, बेढंगे तरीके से दावत देते और सामने वाला जब नहीं मानता उसकी तकदीर में हिदायत नहीं है, तेरे को कैसा मालूम, जब नहीं है तो दावत क्यों दिया फिर, जब तू फेल हो गया तो उसकी तकदीर में हिदायत नहीं है। अपने बेढंगेपन से जब नतीजा गलत निकला तो बजाय तौबा करने के तू उसके ऊपर रख रहा है, वही हिदायत से महरूम है। ये हमारी गलत मेंटालिटी की एक दलील है। हमारी मेंटालिटी होना चाहिए कि अगर हम दावत दें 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 अच्छे से दावत दें फिर भी सामने वाला नहीं मानता है तो हमारे अंदर ये बात होना चाहिए अल्लाह मेरे से क्या गलती ऐसी हुई कि वो नहीं मान रहा है, कुछ तो मैंने गलती की है, आइंदा और अच्छे से समझाऊंगा, कुछ तो मेरे से गलती हुई, कहाँ गलती किया मैंने, सोचे अपने बारे में, ये नहीं कि वो हिदायत के लायक ही नहीं फतवे देना शुरू करें। तो बसीरत आदमी में होना चाहिए, इसीलिए कहा अला बसीरती, कि मैं और मेरी इत्तेबा करने वाले अल्लाह की तरफ दावत देते हैं कैसा बसीरत के साथ, कैसा बसीरत के साथ। अल्लाह ताला फरमाता है उदउ इला सबील रब्बिका بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله وهو اعلم بالمهتدين। अपने रब की राह की तरफ दावत दे। अब दावत के तरीके बताए जा रहे हैं कैसा, بالحكمه حكمت के साथ, वलमौइज़तिल हसना अच्छे वाज के जरिए से, वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन और ऐसे तरीके से अच्छे तरीके से उनसे जिदाल कर, बहस मुबासा कर। इन्ना रब्बका हुवा अअलमु बिमन दल्ल अन सबीलिही, तेरा रब खूब जानता है उसके रास्ते से भटका हुआ कौन है, वहुवा अअलमु बिल मुहतदीन और हिदायत वालों को भी वो खूब जानता है। तू इस पे ध्यान मत दे कौन हिदायत वाला है कौन हिदायत वाला नहीं है, तू तेरे तरीके से दावत उसूलों की पाबंदी से दे, ये रब का काम है जो जाने कि कौन हिदायत वाला है कौन नहीं है, किसको हिदायत देना है किसको नहीं देना है, तेरा काम वो नहीं है, तेरा काम सही तरीके से दावत देना है। यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तीन तरीके दावत के बताए, कौन कौन से हैं, एक हिकमत से दावत, दो अच्छे वाज के जरिए से दावत, तीन अच्छे जिदाल के जरिए से दावत। इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं लोग तीन किस्म के होते हैं, एक वो इंसान जो जिसकी अक्ल भी सलीम हो, क्रुकेड मेंटालिटी उसकी नहीं है बल्कि समझदार इंसान है और हक बात मानने का मिजाज उसमें है कि सही बात जब उसके सामने आती तो मान लेता है और बहुत समझदार है, बहुत समझाना नहीं पड़ता उसको, उसको सलीके से समझाना पड़ता है तो मान लेता है, अगर सही बात सामने आए तो मानता है, कि जिसकी अक्ल भी अच्छी हो, समझदार इंसान हो, ज़हीन हो, पढ़ा लिखा हो, गौर व फिक्र की सलाहियत उसके पास हो और वो आदमी ज़िद्दी नहीं है, मान लेता है हक बात सामने आए तो, इंटेलिजेंट भी है और अदल इंसाफ वाला है, उसके सामने हिकमत से दावत दो। कैसे हिकमत से दावत कैसे दो, हिकमत के माना क्या है, वदउ शै फी मौदिही, चीज़ को उसकी जगह पर रखना, तरतीब से ऐसी बात करो उसके सामने कि हर अगली बात पिछली को मज़ीद वाज़े करती चली जाए, स्टेप बाय स्टेप इस तरह से हक पेश करो कि एंड में जो बात आए वाकई एकदम हक सूरज की तरह रोशन हो जाए,
देखो ये ऐसा है इसलिए ऐसा है, इसलिए ऐसा है इसलिए ऐसा है, देखो अगर ऐसा होता तो ऐसा होता, ऐसा नहीं होता तो ऐसा होता, पूरा ऐसे अच्छे अंदाज में उसके सामने बात रखो कि बात एकदम सूरज की तरह रोशन हो जाए और एकदम हक वाजे हो जाए, उसकी अकल में भी समझ में आए और उसका इंसल्ट भी नहीं हो, तो क्या होगा वो आदमी बात को मान लेगा। ये तरीका किसके लिए है? दलायल को तरतीबवार पेश करते हुए फजूल बात किए बगैर वाकई मुफीद बात के जरिए से बात समझाना, एहतराम रखते हुए। ये क्या है? ये हिकमत से दावत देना हुआ है। दो, अच्छा आवाज, ये वो पहला आदमी समझदार भी है, मानने का जज्बा भी है। दो, वो आदमी जो मानता तो है, इनकार नहीं करता है, लेकिन अमल नहीं करता, ख्वाहिशात में मुब्तला होने की वजह से वो मानने के बावजूद अमल पे नहीं आता, तो जिसमें अमली एतबार से ख्वाहिशात का असर हो, बोलता शराब हराम है, सही है, बहुत बुरा अमल है, क्या करूं, बचने की कोशिश करता लेकिन छुट्टी नहीं। अभी क्या है, यह आदमी मान रहा कि नहीं, उसको कोई आगे बोले शराब हराम है तो क्या बोलेगा? नहीं बोलेगा, हराम है लेकिन क्या करूं, मेरे से होता नहीं। कोई भी देखा, दोस्त मिला, ऐसा किया तो फिर उसके पीछे चले जाता, जुम बराबर जुम शराबी। तो ख्वाहिशात की वजह से उसका इल्म वाकई उसको रोक नहीं पाता है, ऐसे आदमी को तरगीब व तरहीब के ज़रिए से दीन पर जमाए रखना, जन्नत की बिशारत, अल्लाह की मग़फ़िरत, अल्लाह की रहमत, अल्लाह की महब्बत और जन्नत के अंदर नेमतें, इनका जिक्र, जहन्नम के अजाब, आखिरत की पकड़, क़ियामत का दिन, अल्लाह की नाराज़गी, इसको बता के तरगीब व तरहीब के ज़रिए से उसके अंदर जो ईमान का जज्बा एकदम कमज़ोर और एकदम बीमार पड़ गया है उसको जगाना, तरगीब व तरहीब के ज़रिए से उसके अंदर एहसास पैदा करना कि वो मालूम बात पर अमल करने वाला बन जाए, यह है बिल मौइज़तिल हसना, अच्छे वाज के ज़रिए से दावत देना। तीन, ये हुआ कौन? जो मानता है लेकिन ख्वाहिशात की वजह से अमल नहीं करता है, पाबंदी नहीं आती उसमें। तीसरा कौन है? मानता ही नहीं। पहला वो था जो समझता भी है और मानने का जज्बा भी है, दूसरा वो है जो समझता है लेकिन अमली एतबार से नहीं, तीसरा वो जो मानता ही नहीं है, इनकार करता है, उसको क्या करना पड़ेगा? वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन, जो बोला नहीं शराब में गलत क्या है, थोड़ी देर के लिए गम बुलाने के नहीं पी सकते, थोड़ा न्यू ईयर है एंजॉय नहीं कर सकते, क्रिसमस है यार पी नहीं सकते, बर्थडे मेरा एक घूट तो पी, खुद तो पी रहा है दूसरे को भी पिला रहा है, अब बोला इसमें गलत क्या है, इसमें बुरा क्या है, प्रॉब्लम क्या है, सूद में खराबी क्या है, पैसा ही तो है, ये भी पैसा वो भी पैसा, तेरे पास दिखा कौन सा नोट, ये देखिए नोट, ये भी 100 का, ये भी 100 का, ये भी 1000 का, ये भी 1000 का, क्या प्रॉब्लम है, इस पर कुछ लिखा हुआ है बुरा है, कुछ बदबू आ रही है उसमें, क्या है, सूद बुरा क्यों है? वो क्या हो गया? वो बातिल का दाई है, वो आपकी बात नहीं मानता है, वो बोलता मेरी बात तुम मानो। ऐसे आदमी के साथ क्या किया जाए? वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन, कि ऐसे आदमी से जिदाल करो लेकिन ऐसे तरीके से जो अच्छा हो, अखलाक के दायरे में हो, गाली गलौज पे नहीं, एकदम मारम पीटी नहीं, बल्कि कैसा, अपनी बात की दलील दी जाए और उसके बात के गलत होने की दलील दी जाए, जो बात हमारी है, जो हक बात है, बताया जाए देखो शराब जो है इस्लाम बताता है कि शराब में ये बुराई है, ये बुराई, ये बुराई, आप कहते हो इसमें फ़ायदा है, शराब में हेल्थ बनती है, मोटा होता है, लेकिन देखो उससे किडनी भी ख़राब होती है, उसके गुर्दे भी ख़राब होते हैं, स्किन की बीमारियाँ होती हैं, और न जाने सिगरेट के साथ मिल जाए शराब तो कैंसर भी होता, और आदमी जब पी लेता है तो फिर जाके सीधा नाली में गिरता है, क्या फायदा, गाली भी और नाली भी, क्या फायदा होता है शराब से? तो उसकी बात जो दिफा कर रहा है वो, उसकी बात की तरदीद और अपनी बात को और मुदल्लल साबित करना,
तो ये क्या है, वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन, गाली देना, उसका मजाक उड़ाना, उसको उसकी पर्सनल उसको छोटा बनाना, ये चीज़ ये तनकीद इसको नहीं कहते, इसको तनकीस और इस्तेज़ा कहते हैं। किसी का मजाक उड़ाने से वो गलत होता, अगर होता तो नबी हो जाते। या हसरतन अलल इबाद मा यातीहिम मिन रसूलिन इल्ला कानु बिही यस्तहज़िऊन, बंदों के हाल अफरत यानी हसरत के लायक है, बंदों का हाल हसरत के लायक है, जो भी रसूल उनके पास आया उन्होंने उसका क्या किया, मजाक उड़ाया। मजाक उड़ाने से कोई गलत साबित नहीं होता है, उसके लिए दलील देनी पड़ती है, सही के सही होने की दलील, गलत के गलत होने की दलील। तो तीसरा तरीका क्या है, जिदाल, जिसको डिबेट भी लोग कहते हैं, लेकिन ये कितना पहला है कि दूसरा है कि तीसरा है, हमारे लोगों को क्या है, बीमारी हो जाती है मुखालिफ से, तो मुखालिफ से अगर मुखालिफ नहीं मिला तो चल डिबेट करेंगे, तो हनफी बन जा मैं अहले हदीस बनता हूँ, तू क्रिश्चियन बन मैं मुस्लिम बनता हूँ, तू क्रिश्चियन की दलील दे मैं इसकी दलील देता हूँ, क्यों, थोड़ा मजा आएगा। ये बीमारी है, ये बीमारी है, मुजादले का शौक होना अच्छी चीज़ नहीं है, इससे ये मजबूरी है, ये मजबूरी है कि मुजादला करना पड़ता है, वरना बेहतर तरीका क्या है, हिकमत से बात पेश की जाए कि आदमी समझ ले उसको, लड़ने की नौबत नहीं आए, बहस की मुबासे की नौबत नहीं आए, इसकी कोशिश करना चाहिए, वरना आदमी में हमेशा अगर बहस व मुबासे का मिजाज हो तो बाज़ औक़ात दोस्त भी दुश्मन बनता है, बाज़ औक़ात मानने वाला भी इनकार कर देता है, और ये अच्छी चीज़ नहीं है, ये मिजाज अच्छी चीज़ नहीं कि हर बात पर आदमी बहस करने लगे, तू मैं करने लगे। तो दावत के उसूलों में से एक उसूल ये भी है कि एक इंसान इल्म हासिल करे, और अब देखिए ये जो चीज़ है कि किससे कैसा इलाज करना, कैसा सलूक करना, कैसा मामला करना, इसके लिए क्या चाहिए, आदमी के पास उतनी समझ चाहिए, उतनी बसीरत चाहिए, वरना क्या दुकरा, पेट दिया सर में इंजेक्शन, जाओ खुश रहो, क्या होगा उसका, किधर भी कुछ भी किसको भी दवा दे रहा है चलेगा, ऐसा आप जाएंगे ऐसे डॉक्टर के पास, बोले डॉक्टर साहब मेरे मसला सुना, अरे चुप कुछ नहीं होता, अरे ले इंजेक्शन जा, दवा ही तो है, जो भी होगा देखा जाएगा, मैं हूँ ना, क्या करेंगे आप जाएंगे, बोले मत जाओ उसके पास, वो जाती पहले इंजेक्शन देता फिर पूछता कैसा लगा। जाएंगे ऐसे डॉक्टर के पास आप, नहीं जाएंगे, वो दिखा तो भागेंगे, डर के भागेंगे उसको, ये डॉक्टर आ रहा देखो। तो ऐसा डॉक्टर आप बनना चाहते कि आप इंसान का जायज़ा लिए बग़ैर, उसकी ज़हनियत देखे बग़ैर, उसका मिजाज देखे बग़ैर, उसकी इल्मी सलाहियत देखे बग़ैर, उसका मूड देखे बग़ैर आप अपनी दावत की गन मशीन चालू कर दें, अपना एक ही इंजेक्शन सबको देना शुरू कर दें, ये तरीक़ा दावत का नहीं, इससे फ़ायदा नहीं होता है, समझ में आ रही बात। इसलिए आदमी को चाहिए कि वो देखे क्या वक्त है, कौन सा शख्स है, उसका मिजाज कैसा है, उसकी इल्मी सलाहियत कैसी है, और कौन से मौजू पर इसको बात करना चाहिए, कहाँ से इसके दिल का दरवाज़ा खुलता है, कहाँ से बात किए तो इसका दिल का दरवाज़ा खुलता है। मसलन कोई बरेलवी है, आप मोहब्बत रसूल पे बोलिए, देखिए उसके दोनों दरवाज़े खोलेगा और दिल के, और वाकई वो तो हमारा भी मौजू है, सिर्फ उनका नहीं है, लेकिन उसको लगेगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये मोहब्बत और इकराम की बात कर रहा है, अजमत की बात कर रहा है, बस जो बोलना है बोला, उसके बाद तौहीद की भी बात करें, कोई देवबंदी है तबलीगी है, आप दावत की बात शुरू कीजिए, उम्मत का हाल ऐसा है, हमको दीन की दावत देना चाहिए, लोगों की इस्लाह करना चाहिए, वो दावत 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 उसके भी जहन में वही है, खाने की नहीं ये दावत, वो भी है लेकिन वो ज़िमनन है, वो दावत उसकी उसका जुनून है दावत का, चाहे इल्म हो या नहीं हो उसको दावत दावत दावत, आप दावत की बात करके फिर सीधा शुरू करो, लेकिन दावत के लिए इल्म भी तो होना चाहिए, और शिर्क उम्मत में है, बिदात उम्मत में है, तो इसके बारे में हमको इल्म होना चाहिए, इसके बगैर दावत नुकसान देगी, तो आप बराबर अपनी बात शुरू की, कैसा बात करना, किससे बात करना, कब बात करना, कितनी बात करना, बोलते ही जा रहा और वो सो रहा, बोले उठो ना जरा, मैं इतनी मेहनत से बात कर रहा और
आपने कहा मुंह है कि गन मशीन है तेरा, कब से 2 घंटे हुए ना, माना भाई मैंने, माना मैंने तो, छोड़ मेरा पीछा छोड़, दरवाजे में बैठा आप जाऊं कहां से मैं। तो ऐसा भी नहीं करे आदमी के जान का दुश्मन बन जाए कि अगली मरतबा वो देह की मस्जिद में से जाग के आ रहा तो छुप जाए कहीं जाके जानवाज के नीचे। तो ऐसा भी नहीं करे, जीना हराम भी नहीं करे लोगों का। कुछ लोगों को ये भी बीमारी होती है, जहां बैठेंगे वहां शुरू। तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। आदमी देखे, मौका देखे, लोगों में रगबत देखे। लोग दुनिया की बात करें, दुनिया की बात करें उनके साथ में, कभी सियासत की, कभी कुछ, फिर मौका देखे, इनमें रगबत थोड़ी सी है, मौजू थोड़ा दीन की तरफ आ रहा है, फिर शुरू हो जाइए। ये नहीं कि हर आदमी जो भी बात कर रहे हैं, कोई आदमी दुनिया की बात कर रहा है, बंद करो सब बात, कुरान हदीस। लोग बोले भूख लगी, बंद कुरान हदीस। अरे मेरे बेटे की शादी, खत्म करो तौहीद। अरे अल्लाह के बंदे, तो क्या होगा ऐसा? कुछ लोगों को ऐसा होता है कि हर बात में जो है इस तरह से करके लोगों का जीना हराम करते हैं, ये हिकमत के खिलाफ है। इब्ने अब्बास रदी अल्लाह तआला कहते हैं ऐसा मत करो कि लोगों में जब भी जाओ फौरन तुम वाज और नसीहत शुरू कर दो, ऐसा मत करो। उनके साथ बैठो, उनकी बात में बात करो और फिर देखो रगबत है, फिर बात करो उससे। समझ में आई बात? अल्लाह ताला हम सबको समझता फरमाएं। तो ये कुछ बातें थीं, और भी बहुत सारी बातें हैं जिसमें दावत के उसूल हमको समझ में आते हैं। इंशाल्लाह इस मौजू से मुतालिक अगला जो हमारा कोर्स होगा, जो इंशाल्लाह फरवरी में होगा, मैं समझता हूँ फरवरी में, खतरा हाँ 14-15 फरवरी को अगला हमारा कोर्स होगा, जो इंशाल्लाह जो कि जहाँ कल होने वाला है अक्सा मस्जिद, वहाँ पे 2 दिन का प्रोग्राम होगा और वहीं आप रहेंगे। यहाँ ये जो प्रोग्राम में कुछ लोगों को लग रहा होगा वहाँ यहाँ फिर वहाँ, अरे क्या करना हमने, क्या ये हज को आए क्या हम लोग, कभी इधर कभी उधर कभी उधर। तो इस मर्तबा ऐसा हुआ है, लेकिन इंशाल्लाह अगली मर्तबा एक जगह पूरा प्रोग्राम होगा और वहीं रिहाइश आपकी रहेगी। तो उसमें ये मौजू इंशाल्लाह हम मज़ीद तफसील से लेंगे और नोट्स भी उसमें आपको दिए जाएंगे। इसमें 10 निकात हैं, मैंने सिर्फ 3 बातें आपके सामने बयान की हैं। खैर, इसमें कुछ सवालात लोगों के हैं तो उसको भी थोड़ा देख लेते हैं, बाद लोगों ने सवालात दिए हैं। एक सवाल है कि क्या तबलीगी जमात सही है, और सवाल है कि फ़ज़ाइल आमाल की हदीस सही है क्या। तो पहला जवाब तो ये है कि तबलीगी जमात में और उसके अफराद में अगरचा खूबियाँ हैं, इखलास के अतबार से हो या क़ुरबानी देने के अतबार से हो, दावती जज्बे के अतबार से हो, इबादती अहतमाम के अतबार से हो, और भी उनमें खूबियाँ हैं, लेकिन मनहजी अतबार से वो सही नहीं हैं। बहुत सारी शिरकियात, बहुत सारे बिदआत और बहुत सारी हिजबियत उनमें पाई जाती है, लिहाजा वो किसी आलिम की भी बात नहीं सुनेंगे अगर वो उनकी जमात का नहीं है, चाहे कुरान और सुन्नत की बात करें। लेकिन कोई जाहिल भी खड़ा हो के बात करेगा तो बिल्कुल सुनेंगे और सर भी हिलाएंगे गलत बात भी हो तो। तो ये जो हिजबियत है, अपने ग्रुप की गलत भी सही, दूसरे की सही भी गलत, तो ये चीज़ नहीं होना चाहिए। इस तरह की बहुत सारी बुराइयाँ उनमें हैं और आजकल मारपीट करने वाले यही हजरात दिखाई दे रहे हैं कि मस्जिदों से मार मार के लोगों को निकालना, पुलिस में कंप्लेंट करना और ताने देना और परेशान करना, तो ये अच्छी बात नहीं है। वो भी हमारे भाई हैं लेकिन ये अच्छी बात नहीं, वो भाई बने हुए हैं आजकल। फ़ज़ाइल आमाल की हदीस सही है, फ़ज़ाइल आमाल में सही हदीसें भी हैं और फ़ज़ाइल आमाल में ज़ईफ़ और झूठी हदीसें भी हैं। तो सारी हदीसें ज़ईफ़ भी नहीं, सारी हदीसें झूठी भी नहीं, सारी हदीसें सही भी नहीं। तो उसमें सही और ज़ईफ़ सारी हदीसें हैं, झूठी भी हदीसें हैं, बल्कि बाज़ शिरकिया वाक़ियात भी उसमें हैं, जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर जाकर मांगना कि मैं अल्लाह से और आप से सवाल करता हूँ, इस तरह की बातें भी उसमें हैं। और खुराफात भी हैं, बाद लोगों की ज़ियारत के लिए ख़ुद काबा चल के जाता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कभी काबा मदीना मिलने नहीं आया, और फुलाने बुजुर्गों से जाके काबा मिलने जाता, उनको जो तवाफ करने जा रहे काबा कहाँ गया, बोले मिलने का जरा थोड़ी देर ठहरो, अरे मेरा प्लेन छूट रहा है, मेरा प्लेन जा रहा है, काबा कहाँ है, बोले जरा थोड़ा ठहरो, जाके आ रहा अभी, लोगों से मिलने गया अल्लाह वालों से।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में हैं, आपको वापस लौटा दिया गया हुदैबिया के वक्त में, काबा हुदैबिया तक नहीं आया। क्यों नहीं आया? अगर होता तो ये नहीं हो सकता था? तो ऐसा नहीं है, बाज़ बुज़ुर्गों की ज़ियारत के लिए काबा जाता है। सवाल है कि नोट्स का मुआयन करें, इस्लाम सेकुलरिज्म के बारे में क्या कहता है। देखिए, सेकुलरिज्म यह है कि हुकूमत दीनदार नहीं होगी, हुकूमत का कोई दीन नहीं, ये सेकुलरिज्म है। इस्लाम में ये चीज़ नहीं है। इस्लाम में क्या है? इस्लामी हुकूमत कुरान और सुन्नत के एतबार से चलेगी। तो जाहिर बात है सेकुलरिज्म हुआ नहीं, बल्कि मुसलमानों की हुकूमत इस्लाम के मुताबिक होगी जो कि अल्लाह का दीन है। तो इस्लाम सेकुलरिज्म की दावत नहीं देता है। हाँ, अगर किसी मुल्क में सेकुलरिज्म है कि हुकूमत किसी दीन की जानिबदारी नहीं करेगी, तो ऐसे मुल्क में अगर मुसलमान हैं तो वह अपने दीन पर चलेंगे, इस्लाम पर चलेंगे। लेकिन जहाँ इस्लामी हुकूमत होगी वहाँ कानून कौन सा होगा? इस्लाम का होगा। क्योंकि जहाँ सेकुलरिज्म है वहाँ भी तो कोई कानून होता है ना, तो वो लोगों का बनाया हुआ होता है। लेकिन इस्लामी हुकूमत में कानून कौन सा होगा? अल्लाह का दिया हुआ, लोगों का बनाया हुआ नहीं। तो जाहिर बात है वहाँ दीन अपने आप आ जाएगा। तो इस्लाम इसकी दावत नहीं देता है। सवाल है कि नौजवान लड़के जितने जल्द यहाँ जुड़ते हैं उससे भी जल्द दूर हो जाते हैं, उनके लिए आप क्या कर रहे हैं या हम क्या कर सकते हैं? मसले मसाइल में फंस जाते हैं नौजवान। देखिए, जुड़ जाते हैं, दूर हो जाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह लोग आज नौजवान, बहुत से नौजवान, चाहे वो दुरूस के ज़रिए हो, उलमा की खिताबात के ज़रिए से हो, किताबों के ज़रिए से हो, इंटरनेट के ज़रिए से हो, या किसी भी ज़रिए से हो, आज बहुत सारे नौजवानों में दीन की तरफ रुझान बढ़ता जा रहा है। जहाँ बिगाड़ है वहाँ खैर भी है। और उसमें ऐसा होता है कि बाज़ औक़ात दुनिया के माहौल की वजह से आदमी थोड़े दिन दीन पर आता है, उसके बाद कभी माश की वजह से, कभी घर के फैमिली प्रॉब्लम की वजह से, कभी टेंशन की वजह से, कभी किसी और वजह से दीन से दूर हो जाता है। तो ऐसे लोगों के लिए क्या कर रहे हैं, क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए? जो आदमी जहाँ भी रहता है अपने मुतालिकीन में जो भी नौजवान या जो भी लोग हैं, चाहे नौजवान हों या बूढ़े हों या जो भी हों, उनके दीन की वो फ़िक्र करे, उनको दुरुस्त में लाए, उन तक दीन की बातें किताब या सीडी की शक्ल में पहुँचाए। तो जो भी ज़राए अल्लाह ताला ने आज इस दौर में मुहैया किए हैं, उन ज़राए को इस्तेमाल करते हुए उन तक दीन को ले जाए या उनको दीन की मजालिस तक लेके आए। तो ये आदमी कर सकता है। तो यही हर आदमी को करना चाहिए। ऐसा तो कुछ है नहीं कि कुछ दवा पिला दिए तो सब दीनदार बन जाएं, या कोई इस तरह से छिड़काव कर दें कि सारा जो है सबका शैतान भाग जाए, तो ऐसा तो कुछ नहीं हो सकता है। दावत और तरबियत के ज़रिए से ही लोग सुधरते हैं। और बार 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 बोलने के बाद एक आदमी की ज़िंदगी में दीन जम जाता है, एक बार में नहीं होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं नमाजी बन जाते हैं, दीनदार बनते हैं, थोड़े दिन के बाद फिर छुट्टी, फिर एक झटका लगता है फिर आते हैं, फिर वापस भाग जाते हैं, फिर झटका लगता है, फिर एक बड़ा झटका लगता है, एकदम दीनदार बन जाते हैं। ऐसे भी लोग होते हैं। तो अलग अलग लोग होते हैं, उनके अलग अलग मिजाज होते हैं। इस एतबार से उनके मिजाज की रियायत करते हुए उनको दीन की दावत देना चाहिए, छोड़ना किसी को नहीं चाहिए। अब कोई आदमी ये तवक्को रखे कि मौलवी साहब ही सबको सुधारेंगे, तो ऐसा नहीं होता है। हमारी भी तो कुछ जिम्मेदारी होना चाहिए। सवाल है कि हम अपने मोमिन भाइयों में अहले सुन्नत की दावत कैसे चलाएं? ज़रा इस बारे में तफसील से बताएं, कैसे चलाएं? देखिए, दावत के लिए सबसे बेहतरीन चीज़ यह है कि आप मुख्तलिफ बस्तियों में, वहाँ एक कोई दाई कोई आलिम हो, किसी भी बस्ती में एक आलिम हो, जैसे मस्जिद है उसमें मस्जिद में कोई आलिम है जो दीन का जज्बा रखता है। अब वहाँ पर दीनी दुरूस लिए जाएँ, कुरान और सुन्नत के दुरूस हों, जिसमें
अकीदा सिखाया जाए, नमाज़ें, इबादत, तहारत वगैरह सिखाई जाए, अखलाक सिखाए जाएँ, वाज़ व नसीहत की जाए, जन्नत जहन्नम के बारे में बात हो, इस तरह की मजालिस हों। फिर आवाम क्या करे, जिन लोगों में दीन का जज्बा है वो अपने अपने ताल्लुक़ वालों को उस दीन की मजलिस में लाएँ। फिर अगर कोई आता ही नहीं है तो आलिम साहब या जो भी दीन के इल्म रखने वाले हैं उनको बताएं कि मेरा फ़लाना रिश्तेदार है, मेरा भाई है, मेरा दोस्त है, ज़रा आप चलिए उससे दीन की बात कीजिए, मैं उससे वक्त लेता हूँ, फ़लाने दिन वो फ्री है, घर पे जाएंगे उससे बैठ के दीन की बात करेंगे, कर सकते हैं सर। फिर आप उसको कुछ मवाद दे, मैं किसी की सुनूंगा ना, मुझको नहीं सुनना, किसी के पास बैठना भी नहीं, आना भी नहीं और लाना भी नहीं, ऐसा अगर कोई है आप उसको कोई सीडी दे दिया, आपने सुनिए एक दर्स सुन, या आप उसके साथ बैठ के मोबाइल में लगा के सुन रहे, बोले क्या लगा, बोले मैं सुन रहा। बहुत सारे नौजवान ऐसे होते हैं घर वाले नहीं मानते तो क्या करते हैं, घर में ऑडियो लगा के सुनते हैं, घर वाले आते जाते अपने किचन में अपने बेडरूम में सुनते हैं और फिर जाके देखते हैं कि क्या चल रहा क्या इधर, फिर बात कोई बात दिल पे असर करती है और हिदायत मिलती है। आदमी रास्ता ढूंढे, इंतज़ार नहीं करे कि किसी दिन हिदायत अल्लाह चाहेगा तो मिल जाएगा, कोशिश करे अल्लाह ज़रूर हिदायत देगा। सवाल है कि शिर्क क्या है। देखिए अल्लाह की रुबूबियत में, उलूहियत में और अल्लाह के अस्मा और सिफात में किसी मखलूक को शरीक करना शिर्क है। अल्लाह रब है, वो हमारा खालिक है, मालिक है, कायनात का निज़ाम चलाने वाला है, ये बात किसी और के बारे में अगर आदमी मानता है तो ये शिर्क है। बाबा चलाते हैं, बाबा औलाद देते हैं, बाबा शिफा देते हैं, शिर्क है। इसी तरह से अल्लाह सजदे का हकदार है, दुआओं का हकदार है, इबादात का हकदार है। अब अल्लाह के अलावा जाके कब्रों पर सजदा करता है, कब्रों से नज़रें करता है, दुआ करता है, गैरुल्लाह को मदद के लिए पुकारता है दुआओं में, तो ये शिर्क है। इसी तरह से अल्लाह ताला कहीं से भी बंदा पुकारे सुनता है, उजाला हो अंधेरा हो अल्लाह देखता है। अल्लाह की किसी भी सिफत में किसी बुजुर्ग को शरीक करना कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह कहीं से भी पुकारो सुनते हैं, अब उसने क्या किया, अल्लाह की सिफत समा में उनको शरीक किया, ये शिर्क है। तो ये तीन किस्में हैं, रब होने के अतबार से शिर्क, माबूद होने के अतबार से शिर्क और अस्मा व सिफात में शिर्क। अगर इमाम मुशरिक व बिदाती हो तो क्या ऐसी सूरत में उसकी इक्तदा में नमाज होगी या नहीं। अगर कोई इमाम मुशरिक है, जानते बूझते शिर्क करता है तो उसके पीछे नमाज नहीं पढ़नी चाहिए, जान बूझ के शिर्क करता है तो उसके पीछे नमाज नहीं पढ़नी चाहिए। सवाल है कि अदल इंसाफ कैसे कायम हो, उसके उसूल कैसे कायम हो। अदल इंसाफ, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया कि इन्नहु कान ज़लूमन जहूला, इंसान के दो ऐब अल्लाह ने बयान किए कि इंसान जालिम है और इंसान जाहिल है, इल्म के एतबार से जहालत और अमल के एतबार से जुल्म, इंसान की दो बीमारियां हैं। अदल को कायम करने के लिए सबसे पहले हुकूक मालूम होने चाहिए, किसका कितना हक है, जिसका जितना हक है पहले मालूम किया जाए और फिर उसको उसका वो हक दिया जाए, अपने आप इंसाफ कायम होता है। इसके लिए अगर हमारे पास कुव्वत है तो हम उस कुव्वत के ज़रिए से उसको नाफिस करें। मसलन इस्लामी हुकूमत है और कोई आदमी किसी पर जुल्म करता है तो जाहिर बात है कि हुकूमत पुलिस मिलके क्या करेंगे, उसको ज़बरदस्ती उसको नाफिस करेंगे, इससे छीन के उसको देंगे जिसका इसने लिया है। लेकिन अगर नहीं है तो नसीहत के ज़रिए से किसी इंसान को सुधार के इंसाफ कायम करना चाहिए। सवाल है कि लिबास में फुल पैंट या पैजामा टखने से ऊपर पहनना चाहिए या नहीं, या चाहिए। अलगर्ज़ अक्सर लोग नमाज के लिए फुल पैंट या पैजामा की मोहरी को मोड़ लेते हैं, इसके लिए क्या हुक्म है, क्या है दुरुस्त है। देखिए पजामा अपने कद के मुताबिक सीएँ, जैसे आस्तीन अपने कद के अतबार से आप, हाथ जितना उतना आस्तीन, पांव जितना उतना पजामा, सिंपल। तो ऐसा आप करेंगे तो मसला ख़त्म हो जाएगा। अब अगर आपके पाँव से ज़्यादा पजामा होगा तो या तो उसको आप छोड़ना पड़ेगा या तो मोड़ना पड़ेगा। तो दोनों भी चीज़ें सही नहीं हैं, दोनों भी मुनासिब नहीं हैं कि नमाज में अगर आदमी मोड़ता है तो ये मुनासिब नहीं है। बाज़ उलमा ने कहा है कि ये चीज़ वो है जिससे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। बाज़ उलमा ने कहा कि
यानी ये चीज़ नमाज से पहले अगर मुड़ी हुई है तो चल जाती, लेकिन ये मुनासिब नहीं लगता है। सही बात यही है कि आदमी उसको इस तरह से कपड़ों को मोड़े न रखें, बल्कि उतना कपड़ा सिए जितना उसको ज़रूरत है। सवाल है कि अक्सर लोग सिर्फ फ़र्ज़ नमाज अदा करते हैं और सुन्नतों को तर्क कर देते हैं, रहनुमाई कीजिए। सबको मालूम है फ़र्ज़ नमाजों में जो कमी रह जाती है वो सुन्नतों के ज़रिए से पूरी की जाएगी क़ियामत के दिन। लिहाजा आदमी को चाहिए कि फ़र्ज़ भी पढ़े और उसके अलावा जो सुन्नत नमाजें होती हैं वो भी पढ़े, ताकि क़ियामत के दिन अगर उसकी फ़र्ज़ में कोई कमी निकल आई तो फिर सुन्नतों के ज़रिए से उसको भरा जाए। अगर सुन्नतें नहीं होंगी और फ़र्ज़ कम निकली, नाक़िस निकली, तो ये तकलीफ़ में आएगा। लिहाजा सुन्नतों का भी अहतमाम करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको सब दीन की बात सुनने और समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाएँ। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फ़िरु लि वलकुम।